لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अहलन वसालन मरहबन सुबह बखैर तमाम अहलल कुरान को आज आपको जल्दी जगा दिया गया, उठा दिया गया, हिला दिया गया। अल्लाह ताला आपका जल्दी उठना, यहाँ पे बैठना और मुंह धो के आके यहाँ पे बैठना कबूल फरमाए। अल्लाह के राह में जो जितनी कोशिश करता जाता है अल्लाह ताला उसके लिए बेहतरीन वसीले बेहतरीन रास्ते बनाता जाता है। तो अल्लाह की राह में जितनी भी आप कोशिश कर रहे हैं उसको छोटा कभी ना जानिएगा कि मैं कर रही हूँ या मेरे करने से क्या फर्क पड़ता है, या अगर मैं फोर फ्रंट पे नहीं आ रही है, किसी को मेरा नाम नहीं पता तो क्या फर्क पड़ता है। अल्लाह तो दिल की धड़कनों को जानता है, हमारे एहसासात और जज्बात को जानता है, वो सब कुछ लिख रहा है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह सबको बेहतरीन बेहतरीन अजर जरूर देगा। एक मोमिन का ईमान बहुत कामिल होता है और वो कभी भी क्या नहीं होता, मायूस नहीं होता, हमेशा पुर उम्मीद होता है। आगाज करते हैं आज के सेशन का। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी श्रहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली, रब्बी ज़िदना इल्मा। اللهم فقهنا في الدين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم نفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم ألهمني رشدي وعائزني من شر نفسي، يا معلم إبراهيم علمني، يا مفاهم سليمان فاهمني، ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير، آمين يا رب العالمين. منزل تک پہنچنے کے لیے راستہ پتہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ کو راستہ نہیں پتہ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے جانا کس طرف ہے تو کیا آپ پہنچ سکیں گے؟ اور اگر کوئی انسان کسی کی ہیلپ نہ لے یا کہ میں ڈائریکٹلی پہنچ جاؤں گا تو گوگل میپ بھی دھوکہ دے جاتا ہے اور ان گلیوں میں لے جاتا ہے جہاں پہ بندہ جا کے کہتا ہے لکھا ہوتا ہے ڈیڈ اینڈ۔ تو جو بھی راستے کا تعین نہیں کر پاتے کیا وہ منزل تک پہنچ سکیں گے؟ ہم سب کی منزل کیا ہے؟ جنت الفردوس، اللہ کی رضا۔ ایک مسلمان کی، ایک مومن کی منزل کیا ہوتی ہے؟ اللہ کی رضا، اور جنت الفردوس تو ساتھ ہی اس کے ایز اے گفٹ آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی۔ اس منزل تک پہنچنے کا صرف ایک راستہ ہے اور وہ ہے علم کا راستہ۔ جب تک ہم نے قرآن مجید کو کھول کے پڑھا نہیں تھا، علم حاصل نہیں کیا تھا، تو لٹرلی سچ میں یہ کتاب ہی تھی جو شیلفوں پہ سجی ہوئی، اور جب کھولا پڑھا تو پتا چلا یہ تو قرآن ہے، یہ تو میرے اللہ کا کلام ہے۔ شیطان کہتا ہے علم نہ حاصل کر لے، کیوں؟ کیونکہ اگر علم حاصل ہو گیا تو اس کو سچائی پتا چل جائے گی کہ اللہ تعالیٰ اس سے اتنا پیار کرتے ہیں، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ تو اگر کوشش ہم کریں گے تو ہمیں معاف کر دے گا اور ہمیں جنت تک لے جائے گا۔ اور پھر اس کے لیے مایوسی کی طرف لے جانا بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک بندے نے جب ترجمہ پڑھ لیا، قرآن پڑھ لی، تفسیر پڑھ لی، وہ کہے گا نہیں میرے سے اگر بڑے سے بڑا گناہ بھی ہو گیا، کبائر میں سے کچھ ہو گیا ہے، میں اللہ سے توبہ کروں گا، مجھے معاف کر دے گا۔ لیکن اگر کسی کو پتہ ہی نہیں ہے تو کسی کا فتویٰ اور کسی کی غلط راہ اس کی پوری زندگی خراب کر دیتی ہے، کیونکہ وہ کیا سوچے گا کہ ایک گناہ ہو گیا، چلو دوسرا کرتا ہوں، تیسرا کرتا ہوں، اور کرتے کرتے وہ دلدل میں پھنس جائے گا اور وہ مایوسی کے اندھیروں میں چلا جائے گا۔ کیا کہتے ہیں کہ ابلیس کا، جان لو ابلیس کا لوگوں پر سب سے بڑا دھوکہ یہ ہے کہ وہ انسان کو علم سے روکتا ہے، کیونکہ علم نور ہے۔ پھر جب وہ ان کے علم کے چراغوں کو بجھا دیتا ہے تو وہ ان کو اندھیروں میں جیسے چاہتا ہے ٹھوکریں لگواتا ہے، اور یہ فیکٹ ہے۔
तो हम सब ने कोशिश करनी है। देखिए अब हम आखिरी सीढ़ियां जो है ना वो उतर रहे हैं। बहुत सा हिस्सा कुरान का आपने ले लिया, अब जितनी सूरतें आएंगी बेसिकली वो समरी होगी जो हम पहले पढ़ चुके हैं। अब अल्लाह ताला क्या कहेगा, इस्तकामत ले लो, इरादे कर लो कि ये इल्म हमने यहीं पे खत्म नहीं कर देना, ये दोरे कुरान यहाँ पे खत्म नहीं हो जाएगा, बल्कि इंशाल्लाह हम इस इल्म की सीढ़ियां चढ़ते जाएंगे। आज हम आगाज करेंगे पारा नंबर 27 का, और हम आगाज करेंगे सूरह नजम से। मक्की सूरत है। अरबी लोग जो थे वो सितारे शेरा की पूजा करते थे, उसका नाम लेके बताया गया है कि उसकी पूजा नहीं करनी। अंबिया कराम भी अंधेरे में रोशनी दिखाने वाले सितारों की तरह होते हैं। इसकी तरफ हमारी हमें गौर व फिक्र करने की दावत दी गई है। बेहतरीन काम अगर हम करना चाहते हैं तो हमें कुछ ना कुछ मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ हिलना जुलना पड़ेगा, ये बताया गया है। और जल्दी में ना काम करने का भी इसमें डिटेल हमें दी जाती है, क्योंकि क्या कहा गया, पहले सोचो फिर बोलो, सोच समझ के काम करता है एक मर्द मोमिन। ऐसी बात मुंह से नहीं निकाल देता कि किसी का दिल ही दुख जाए। आइए आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। तारे की कसम जब वो उतरे, तुम्हारे साहब ना बैठे ना तेरा रास्ता चले। साहिब से मुराद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और ना बहकने का मानी ये है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी हक और हिदायत के रास्ते से ना हटे। आप हमेशा अपने रब की तौहीद पर कायम और इबादत करने में मशगूल रहे, और टेढ़ा रास्ता ना चलने से मुराद ये है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा रुश्द और हिदायत की आला मंजिल पर फाइज रहे। फासिद अकायद का शायबा भी कभी इनके मुबारक ज़िंदगी तक ना पहुंच सका। अगली आयत में हदीस से रसूल की अहमियत बयान की गई है। और वो कोई बात ख्वाहिश से नहीं कहते, वो वही ही होती है जो इन्हें की जाती है। हमेशा याद रखें ये कलामे इलाही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही किया गया है। उनका काम क्या था, सिर्फ पहुंचा देना। अगर हम कुरान पढ़ते हुए इसके किसी भी अहकाम को नहीं मानते, हकीकतन हम किस की बात नहीं मान रहे, अल्लाह ताला, तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है। और हम इसको रियलाइज नहीं करते कि हम अगर इससे इनकार कर रहे हैं, हम बेसिकली डायरेक्टली उस सुप्रीम पावर से इनकार कर रहे हैं जो हमारा खालिक और मालिक है। वो वही ही होती है जो इन्हीं इन्हें की जाती है, इन्हें सख्त कुवतों वाले ताकत वाले ने सिखाया, फिर इसने कसद फरमाया। कौन किसके करीब हुआ, इसके बारे में मुफस्सरीन के कई कौल हैं। पहला कौल यह है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुए। दूसरा कौल यह है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के क़ुर्ब से मुशर्रफ हुए। और तीसरा कौल यह है कि अल्लाह ताला अपनी शान के लायक अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुआ। इस हाल में कि वो आसमान के सबसे बुलंद किनारे पर थे, फिर जब वो जलवा करीब हुआ फिर वो और ज्यादा करीब हो गया, तो दो कमानों के बराबर बल्कि इससे भी कम फासला रह गया। फिर इसने अपने बंदे को वही फरमाई जो इसने वही फरमाई। हमने पीछे सूरह इसरा में पढ़ा था कि मेराज का वाकया था, और उसमें हमने पढ़ा था कि जमीनी सफर का बताया गया था। जमीनी सफर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह से बैतुल मक़द्दस की तरफ किया था उसे कहते हैं इसरा, और वो सफर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मक़द्दस से लेके आसमान तक किया था उसे कहते हैं मेराज। तो इन आयात में मेराज की तरफ इशारा किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील मुझे सिदरतुल मुंतहा के पास ले गए, इसके पत्ते हाथी के कान की तरह बड़े बड़े थे और उसके फल बेर जैसे बड़े घड़े के बराबर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इस दरख्त को अल्लाह के हुक्म से ढांपा गया तो इसका हाल ऐसा हो गया कि अल्लाह के हुक्म से किसी के लिए मुमकिन नहीं कि इसके हुस्न को बयान करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिद वो रसूल हैं जिनको ये शर्फ मिला था। हर चीज जो दुनिया से जाती है वो छठे आसमान तक जाती है, उससे आगे कोई चीज को जाने की इजाजत नहीं है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाजत दी गई थी कि आप इतने करीब हो जाएं। दिल ने इसे झूठ ना कहा जो आंख ने देखा, तो क्या तुम इनसे इनके देखे हुए पर झगड़ते हो। जब वापस आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुशरिकीन मक्का जो थे वो लड़ने लगे,
तो उन्होंने कहा कि आप कैसे हो सकता है कि ब्लिंक ऑफ आई में आप गए हैं और वापस आए, तो कुंडी भी तब उनकी हिल रही थी, वो नहीं मान रहे थे उनसे जो करने लगे, तो कहा कि उसी चीज की बात इसमें की जा रही है। और उन्होंने तो वो जलवा दो बार देखा सिदरतुल मुंतहा के पास, इसके पास जन्नतुल मावा है, जब सिदरा पर छा रहा था जो छा रहा था, आंख ना किसी तरफ फेरी और ना हद से बढ़ी। ये बहुत बड़ी क्वालिटी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसकी तरफ निशानदेही की गई है। अगर हम किसी भी ऐसी जगह जाएं जो हमने पहले ना देखी हो, तो हम ऐसे एकदम से शॉक नहीं हो जाते, हम यूं गौर गौर करके देखते हैं, फिर हम कहते हैं इसके नीचे भी देखें क्या है, और हम हर जगह हर कोने की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटी बयान की गई है, आंख ना किसी तरफ फिरी और ना हद से बढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने फोकस थे और उनका पूरा ध्यान अल्लाह सुभान व तआला की तरफ था कि जो चीजें उनको जाहिरी तौर पे सामने ला के दिखा दी गई उन्होंने वो ही देखी, ना उन्होंने आंखों के तजस्सुस से इधर उधर देखा, क्योंकि उनका फोकस क्या था, अल्लाह सुभान व तआला। आज हम लोगों का क्या है, हमें जरा सी शोहरत मिल गई, कामयाबी बन गई, हम भटक जाते हैं, हम हमारी आंखें चकाचौंध रह जाती हैं और भटक के हम उन चीजों की खोज में लग जाते हैं जो हमारा फोकस नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्हम्दुलिल्लाह हम सब उम्मती हैं, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है, वो हमारे रोल मॉडल है, तो हमने अपना ध्यान फोकस पे रखना है। और अगर आम चीजों के आम रूटीन में देखें तो कभी भी किसी जगह जाते हैं, किसी के घर जाते हैं, तो खोज में ना लग जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत के कमाल का इजहार किया गया है कि उस मुकाम पर आप साबित कदम रहे जहाँ पे अकलें हैरत ज़दा रह जाती हैं, और जिस नूर का दीदार मकसूद था इससे मुशर्रफ हुए, दाएं बाएं किसी तरफ तवज्जो ना फरमाई और ना मकसूद के दीदार से आंख फेरी। बेशक आपने अपने रब की बहुत बड़ी निशानियां देखी, मेराज का वाक्य अगर डिटेल में देखें तो अल्लाह ताला ने बहुत सी चीजें दिखाई, जहन्नुम के बहुत से अजाब में बहुत से लोगों को दिखाया और ये भी बताया कि किस वजह से वो अजाब में है, जन्नत भी की बहुत सी चीजें दिखाई गई। तो अगर कोई इसको डिटेल में सुनना चाहे तो मेराज के ऊपर भी हमारा एक टॉपिक कवर है, आप सुन सकते हैं। तो ए लोगों, क्या तुमने लात और उजा देखा? लात और उजा कौन थे? दो बुतों के नाम थे जिनको उस वक्त बहुत पूजा जाता था। तो कह रहे हैं क्या तुमने उनको देखा है कि वो कैसे हैं? और एक और तीसरी मनात को, मनात भी एक बुत का नाम है, क्या तुम्हारे लिए बेटा और इसके लिए बेटी है? ये बेसिकली अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कंपैरिजन के, तुम किसका कंपैरिजन किससे कर रहे हो? मैं सुप्रीम पावर हूँ। देखिए शुरू हुई सूरत, अल्लाह ताला ने क्या कहा, मैं सब कुवतों वाला सबसे ताकतवर हूँ, अपनी बता दी। फिर कह रहे हैं लात और रूजा और मनात को देखा है कि वो क्या है? तुम्हारे लिए बेटा और इन किसके लिए बेटी, यानी तुम बेटे को पसंद करते हो, कहते हो फरिश्ते नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की बेटियां हैं, जब तो ये गैर मुनसिफाना तकसीम है, यानी अच्छी चीजें अपनी तरफ ले ली, तुम लोगों ने तदल से काम नहीं लिया, जो पसंद नहीं आता वो तुम मेरी तरफ डाल देते हो, ये तो सिर्फ चंद नाम हैं जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए हैं, अल्लाह ने इनकी हकानियत में कोई सनद नहीं उतारी, वो तो मेरे गुमान और नफ्स की ख्वाहिश के पीछे लगे हुए हैं, हालांकि बेशक इसके पास इसके रब की तरफ से हिदायत आ चुकी है। क्या इंसान को हर वो चीज हासिल है जिसकी इसने तमन्ना की? हासिल है क्या इंसान को हर वो चीज जिसकी इसने तमन्ना की? नहीं ना। तो अल्लाह ताला कह रहे क्यों नहीं है? फलिल्लाहिल आखिरतु वल उला, तो आखिरत और दुनिया सबका मालिक अल्लाह ही है, अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ने किसी को अच्छे घर में पैदा कर दिया जो दुनिया के लिहाज से अमीर घर है, अल्लाह ने किसी को गरीब घर में पैदा कर दिया, अल्लाह ने किसी को गोरा बना दिया, किसी को काला बना दिया। कितने ही फरिश्ते हैं कि इनकी सिफारिश कुछ काम नहीं आती, मगर है, क्लॉज है, सिफारिश में क्लॉज है, मगर जबकि अल्लाह इजाजत दे दे जिसके लिए चाहे और पसंद फरमाए। सिफारिश तभी कबूल की जाएगी, सिफारिश की अलाउ ही तभी होगी जब अल्लाह ताला कहेगा ओके अब तुम इसकी सिफारिश कर दो, वरना सिफारिश भी अल्लाह के आगे कोई नहीं कर सकेगा। बेशक आखिरत पर ईमान ना रखने वाले फरिश्तों के औरतों जैसे नाम रखते हैं और इन्हें इनका कोई इल्म नहीं, वो तो सिर्फ गुमान के पीछे हैं, और बेशक गुमान यकीन की जगह कुछ काम नहीं देता। हम खुद ही सोचे जाते हैं, जन में लगे हैं, गुमान करते रहते हैं चीजों के बारे में, गुमान कोई काम नहीं। तो तुम इनसे मुंह फेर लो जो हमारी याद से फिरा और इसने सिर्फ दुनियावी जिंदगी को चाहा, ये इनके इल्म की इंतहा है, बेशक तुम्हारा रब इसे खूब जानता है जो इसकी राह से बहका, और वो खूब जानता है जिसने हिदायत पाई, और अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, ताकि बुराई करने वालों के अमाल इनका अमाल का बदला दे और नेकी करने वालों को निहायत अच्छा सिला अता फरमाए। बुराई करने वालों के अमाल का बदला दे,
बदला क्या दे होता है, बदला होता है जो किया है उसी के अगेंस्ट आपको एक चीज मिल रही है। लेकिन आगे क्या कह रहे हो, नेकी करने वालों को निहायत अच्छा सिला दे। बदला उतना ही होता है जितना किया होता है, लेकिन सिला ज्यादा होता है। और अल्लाह ताला कह रहे हैं नेकियां करोगे मैं तुम्हें निहायत अच्छा सिला दूंगा, वो जो बड़े गुनाहों और बेहयाइयों से बचते हैं, मगर इतना कि गुनाह के पास गए और रुक गए, बेशक तुम्हारे रब की मगफरत वसी है, वो तुम्हें खूब जानता है। जब इसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया और जब तुम अपनी माओ के पेट में हमल की सूरत में थे, तो तुम खुद पर अपनी जानों की पाकिजगी बयान ना करो, वो खूब जानता है इसे जो परहेजगार हुआ। लास्ट पार्ट में जो कहा गया है, खुद अपनी जानों की पाकीजगी बयान करो, यानी अपने अमाल करो, डोंट शो देम ऑफ, यू आर डूइंग एवरीथिंग फॉर अल्लाह, तो किसी को बता के क्या मिलेगा कि मैं इतनी तस्बीह पढ़ती हूँ। हाँ, अगर कोई आपसे पूछे तो जरूर बताएं, अगले को गाइड करें, लेकिन नुमाइश की तरह आपने ये काम नहीं करना। दूसरी बात जो आयत के शुरू में है, क्या करते हैं, जो बड़े गुनाहों से बचते हैं, कबायर के पास नहीं जाते, अपने आप को दूर रखते हैं। दूसरा, बेहयाइयों से बचते हैं। आपको पता है बेहयाई लीड्स टू बुराई। आप बेहया होना शुरू करते हैं, उसके बाद आप बुराइयों के दलदल में फंसते जाते हैं, मगर इतना कि गुनाह के पास गए रुक गए, ये नहीं होता कि कभी उनको गुनाह का ख्याल ही ना आए, गुनाह के पास ही ना जाए, ये ह्यूमनली पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन जब अगर चले भी जाते हैं तो फिर क्या करते हैं, रुक जाते हैं। क्यों रुक जाते हैं, अल्लाह से डर जाते हैं और ये जान लेते हैं कि अल्लाह उन्हें देख रहा है। तो क्या तुमने इसे देखा जो फिर गया और इसने थोड़ा सा माल दिया और रोक रखा, क्या इसके पास गैब का इल्म है तो वो देख रहा है, या क्या इसे इसकी खबर नहीं हुई हो गई जो मूसा के सहीफों में है और इब्राहिम के, जिसने जिसने अहकाम को पूरी तरह अदा किया। इस्लाम से मुनहरिफ करने वालों को रोका गया है कि मत दीन से दूर करो, मत लोगों को दीन से दूर लेके जाओ, और गैब का इल्म किसके पास है, अल्लाह ताला के पास, या क्या इसे इसकी खबर नहीं दी गई जो मूसा के सहीफों में है और इब्राहिम के, जिसने अहकाम को पूरी तरह अदा किया। वो बात यह है कि कोई बोझ उठाने वाली जान दूसरी का बोझ नहीं उठाएगी। और ये कि बेशक तुम्हारे रब ही की तरफ इंतहा है, और ये कि वही है जिसने हंसाया और रुलाया, और ये कि वही है जिसने मौत और जिंदगी दी, और ये कि इसने नर और मादा दो जोड़े बनाए नुतफे से जब इसे डाला जाए, और ये कि दोबारा जिंदा करना इसी के जिम्मा है, और ये कि वही है जिसने आगानी किया और कनात दी, और ये कि वही शोरा नामी सितारे का रब है। अल्लाह ताला की कुदरत और मुख्तलिफ शानों का बयान किया गया है, और ये कि इसी ने पहली आद को हलाक फरमाया और समूद को इसने किसी को बाकी ना छोड़ा, और इससे पहले नूह की कौम को हलाक किया, बेशक वो इन दूसरों से भी ज्यादा जालिम और सरकश है, और इसने उलटने वाली बस्तियों को नीचे गिराया, फिर इन बस्तियों को इसकी जानिब ले लिया जिसने ढांक लिया। तो ए बंदे, तू अपने रब की कौन कौन सी नेमत में शक करेगा। जब भी हम नेगेटिव होते हैं ना, तो अपने आप से क्या करें, मैं अल्लाह की कौन सी नेमत पे शक कर रही हूँ, या मैं अल्लाह की किस सिफ्त में शक कर रही हूँ। हमें अल्लाह की किसी सिफ्त में शक नहीं करना। ये पहले डर सुनाने वालों में से एक डर सुनाने वाले हैं। करीब आने वाली कयामत करीब आ गई, अल्लाह के सिवा इसे कोई खोलने वाला नहीं, तो क्या इस बात पर तुम ताज्जुब करते हो और हंसते हो और रोते नहीं, यानी इतने मगन हो जाते हो, इतना फन करते हो, रोते नहीं हो कि कयामत तुम्हारे सरों पे आ गई है और तुम गफलत में पड़े हुए हो। तो अल्लाह के लिए सजदा करो और इबादत करो। आयते सजदा है, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब लोग सजदा कर लीजिएगा। आगे एक और बहुत सी प्यारी सी सूरत है, पिछली सूरत का नाम क्या था, सूरह नजम, और आप आ गया सूरह कमर। कमर होता है चांद। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजजे की तरफ इशारा किया गया है सूरत में, जो खुली निशानियां देखकर ईमान नहीं लाए वो उस वक्त मानेंगे जब कयामत हो जाएगी। ये तफसील बयान की गई है, कुफार को डराया गया है। अल्लाह को कयामत लाने के लिए किसी चीज की जरूरत नहीं है, वो चाहेगा जब तो कयामत आ जाएगी। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और रहमत वाला है। कयामत करीब आ गई और चांद फट गया। चांद फट गया क्या है, चांद का दो टुकड़े हो जाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूजों में से एक मौजूदा है, और आज साइंस ने भी जस्टिफाई कर दिया है, ये प्रूव हो गया है कि कुछ ऐसा हुआ था कि जो चांद है वो दो टुकड़े हो गया था, और फिर वो दोबारा रीयूनाइट किया गया है, वो लाइन जहां पे हुआ था वो डिस्कवर कर ली गई है।
तो हम क्या, ये 1400 साल पहले किताब जो नाजिल की गई थी, इसने हमें इस मौजे के बारे में बता दिया, कयामत करीब आ गई और चांद फट गया, और अगर कुफार कोई निशानी देखते हैं तो मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं ये तो कोई दायमी जादू है, और उन्होंने जुटलाया और अपनी ख्वाहिशों के पीछे हुए और हर काम करार पा चुका, और बेशक इनके पास वो खबरें आ चुकी जिनमें काफी डांट डपट थी, ये कुरान इंतहा को पहुंची हुई हिकमत है, तो ऐसों को डराने वाले अमूर फायदा नहीं देते, तो तुम इनसे मुंह फेर लो, फिर जिस दिन पुकारने वाले एक सख्त अनजान बात की तरफ बुलाएगा तो इनकी आंखें नीचे झुकी हुई होंगी। क्यों नीचे झुकी होंगी? शर्म की वजह से, जब पुकार आ जाएगी शर्मिंदा होंगे, कब्रों से यूं निकलेंगे गोया वो फैली हुई टिड्डियां हैं। टिड्डियां कैसे निकलती हैं? एकदम से निकलती हैं और छोटी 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 बहुत ज्यादा निकल आती हैं, तो कैसे निकलेंगे कब्रों से? जैसे गोया वो फैली हुई टिड्डियां हैं, इस बुलाने वाले की तरफ दौड़ते हुए काफिर कहेंगे ये बड़ा सख्त दिन है। इससे पहले नूह की कौम ने झुटलाया तो उन्होंने हमारे बंदे को झूठा कहा और कहने लगे ये पागल है, और नूह को झिड़का गया तो इसने अपने रब से दुआ की कि वो मगलूब हो तो तू मेरा बदला ले, तो हमने जोर के बहते पानी से आसमान के दरवाजे खोल दिए और जमीन को चश्मे करके बहा दिया, तो पानी इस मिकदार पर मिल गया जो मुकद्दर थी, और हमने नू को तख्तों और कीलों वाली कश्ती पर सवार किया जो हमारी निगाहों के सामने बह रही थी। सब कुछ इस नू को जजा देने के लिए हुआ जिसके साथ कुफर किया गया था, और हमने इस वाक्य को निशानी बना छोड़ा, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला? क्या हमें नसीहत हुई है कि हम अगर अल्लाह की बात नहीं मानेंगे तो अल्लाह ताला किसी तरह से भी हमारी पकड़ कर लेंगे? पुरानी कौमों के किस्से अल्लाह ताला बार बार क्यों बयान कर रहा है कि जाग जाओ, मैं चाहूं तो अजाब किसी वक्त भी आ सकता है, तो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा हुआ? कैसा हुआ या अल्लाह, हम डर के हम तोबा करते हैं और उस काम से जो तुझ तेरे गजब को दावत है, या अल्लाह हमें अजाब के हवाले न करना, आमीन। और बेशक हमने कुरान को याद करने नसीहत लेने के लिए आसान फरमा दिया, तो है कोई याद करने नसीहत लेने वाला? जो बच्चे हिफ्स कर रहे हैं ना, हिफ्स में बहुत सी मंजिलें आती हैं। एक मंजिल ऐसे आती है कि जब लगता है कि आई कैन नॉट डू इट, इट्स टू हार्ड, और जैसे जैसे आप आगे हिफ्स करते जाते हैं, पिछली की जब मंजिलें रिवाइज करनी पड़ती हैं तो बहुत मुतशाबेहात है, क्योंकि कुरान में बहुत से मकामात ऐसे हैं जब एक जैसी आयते हैं और बंदा घबरा जाता है, और फिर शैतान लाजमी बीच में, ऐसा होता है जब हम मोस्टली मिडल में पहुंच जाते हैं कि शैतान कहते हैं यू कैन नॉट डू इट, जस्ट लीव इट, जस्ट लीव इट, बार बार ये वसवसा आएगा, तो तब इस आयत को याद करना कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और बेशक हमने कुरान को याद करने नसीहत लेने लेने के लिए आसान फरमा दिया। अगर हम कोशिश करेंगे ना तो ये अल्लाह का वादा है कि हमारे लिए आसान हो जाएगा, इसीलिए मायूस नहीं होना, और जब मायूसी आए ना तो कहना अल्लाह ताला आपने तो खुद ही कहा था कुरान में, अल्लाह ताला मेरे लिए आसानी करते हैं, अल्लाह से लाड से मांगे, अल्लाह से प्यार से मांगे, अल्लाह तो देने वाला है, वो जरूर आसानी करेगा। आद ने झुटलाया तो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा हुआ? बेशक हमने इस पर ऐसे दिन में एक सख्त आंधी भेजी जिसकी नहुसत इन पर हमेशा के लिए है। वो आंधी लोगों को यूं उखेड़ मारती थी गोया वो उखड़ी हुई खजूरों के सूखे तने हों, मतलब इतने हल्के हो जाते थे। अगर आपने कभी देखा हो ना, साइक्लोन जब आता है तो वो सब कुछ इकट्ठे ले जाता है, वो उसको कई चीज का वेट उसे नहीं करता, ऐसे उड़ा दे रहा होता है जैसे तने उड़ रहे होते हैं। और वो आंधी लोगों को यूं खेड़ मारती थी गोया वो उखड़ी हुई खजूरों के सूखे तने हों, तो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा हुआ? अल्लाह ताला बार बार सवाल कर रहा है, कैसा हुआ बताओ, डरे हो कि नहीं डरे हो, सो रहे हो या जागे हो कि तुम्हें उनको पता नहीं चला, या पिछली दौरे कुरान की तरह अभी भी सुना कि ये भाई हमारी बात नहीं है, ये तो आद और समूद की बात है, ये तो गुजर चुका है, हम तो बड़े नेक और मुत्तकी हैं। अल्लाह ताला बार बार वार्न कर रहा है कि अब जाग जाओ और देख लो कि मेरा डराना कैसे हुआ, और बेशक हमने कुरान याद करने नसीहत लेने के लिए आसान कर दिया, तो है कोई याद करने नसीहत लेने वाला? या अल्लाह हम सब इसको याद करना चाहते हैं, इससे नसीहत लेना चाहते हैं, हमारे लिए बेहतरीन सबब बेहतरीन दरवाजे खोल दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। और ये आयत बार बार रिपीट की जा रही, क्यों? एम्फसाइज करने के लिए कि फिकर मत करो, कोशिश करोगे मैं तुम्हारी मदद करूंगा। समूद ने डर सुनाने वाले रसूलों को जुटलाया तो उन्होंने कहा क्या हम अपने में से एक ही आदमी की ताबेदारी करें जबकि हम जरूर गुमराही और दीवानगी में हैं? क्या हम सब में सिर्फ इस पर वही डाली गई, बल्कि ये बड़ा झूठा मुतकब्बिर है, बहुत जल्द कल जान जाएंगे कि कौन बड़ा झूठा मुतकब्बिर है। बेशक हम इनकी आजमाइश के लिए ऊंटनी को भेजने वाले, तो ऐ साले तुम इनका इनकार करो और सबर करो और इन्हें खबर दे दो
कि इनके दरमियान पानी तकसीम है, हर बारी पर वो हाजिर हो जिसकी बारी है। तो उन्होंने अपने साथी को पुकारा, किस साथी को? कितार बिन सालिफ की बात की गई है यहाँ पे। उन्होंने अपने साथी को पुकारा तो इसने ऊंटनी को पकड़ा, फिर इसकी कूंचे काट दी, तो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा हुआ। अल्लाह ताला में वार्न कर रहे हैं, वार्निंग स्टाइल है कि तुमने फलानी चीज को नहीं देखा कि मैंने क्या किया था उसके साथ, अब बताओ क्या मैं तुम्हारे साथ नहीं कह सकता? या अल्लाह हम डर गए, हम तेरे अजाब से तेरी पनाह मांगते हैं। बेशक हमने इस पर एक जोरदार चीख भेजी तो इसी वक्त वो बाढ़ बनाने वाले शख्स की बच जाने वाली रोंदी हुई खुश घास की तरह हो गए। और बेशक हमने कुरान को याद करने, नसीहत लेने के लिए आसान कर दिया, तो है कोई याद करने वाला, नसीहत लेने वाला? लूत की कौम ने डर सुनाने वाले रसूलों को झुटलाया। कितना प्यारा स्टाइल है कुरान का। अल्लाह ताला एक कौम का किस्सा बता रहे हैं, ये किया मैंने, उनको ये दिया, फिर वो नहीं माने, फिर मैंने उनको ये अजाब ले आया, फिर मैंने उनको ये कर दिया, उसके बाद अपनी रहमत का साया फौरन के कुरान नसीहत हासिल करने वाला है और मैंने आसान कर दिया। जस्ट कीप ऑन ट्राइंग, मैं आसान कर दूंगा, यू जस्ट हैव टू ट्राई। लूत की कौम ने डर सुनाने वाले रसूलों को झुटलाया, बेशक हमने इन पर एक पत्थराव भेजा सिवाय लूत के घर वालों के। सूरह कमर आयत नंबर 34, हमने इन पर एक पत्थराव भेजा सिवाय लूत के घर वालों के, हमने इन्हें रात के आखिरी पहर बचा लिया, अपने पास से एहसान फरमाकर हम यूं ही शुक्र करने वाले को सिला देते हैं, और बेशक इसने इन्हें हमारी गिरफ्त से डराया तो उन्होंने डर के फरामीन में शक किया, उन्होंने इससे इसके मेहमान के मुतल्लिक फुसलाना चाहा तो हमने इनकी आंखों को मिटा दिया और फरमाया मेरा अजाब और मेरे डर के फरामीन का मजा चखो, और बेशक सुबह सवेरे इन पर ठहरने वाला अजाब आया, तो मेरे अजाब और मेरे अजाब और मेरे डर के फरमानों का मजा चखो, और बेशक हमने कुरान को याद करने, नसीहत करने के लिए आसान किया कर दिया, तो है कोई याद करने वाला, नसीहत लेने वाला? कितना प्यारा स्टाइल है। और अगर सूरत को वैसे देखिए, हम पढ़ते हैं हमें चीजें समझ नहीं आती, जब हम पढ़े कितना प्यारा। और इस ये जो कुरान है ना, इसमें तरन्नुम है, इसमें एक फ्लो है, एक हाइट जाएगी फिर ये लो जाएगा, फिर ये स्मूथ हो जाएगा, फिर हाइट आएगी फिर लो जाएगा, जो कि बार बार हमें बताता है कि ये अल्लाह का प्यारा कलाम है। और बेशक फिरौनियों के पास डर सुनाने वाले रसूल आए, उन्होंने हमारी सब निशानियों को झुटला दिया, तो हमने इन पर ऐसी गिरफ्त की जैसे एक इज्जत वाले अजीम कुदरत वाले की गिरफ्त की शान होती है। क्या तुम्हारे काफिर उन पहलों से बेहतर है, या किताबियों में तुम्हारे लिए निजात लिखी हुई है, या वो ये कहते हैं कि हम सब बदला ले लेंगे, अनकरीब सब भगा दिए जाएंगे और वो पीठ फेर देंगे, बल्कि इसका वादा कयामत है, और कयामत सबसे ज्यादा सख्त और सबसे ज्यादा कड़वी है। बेशक मुजरिम गुमराही और दीवानगी में है। मुजरिम किस में है? एक तो गुमराह है, और दीवानगी, दीवाना कौन होता है? जिसे समझ नहीं होती, पागलों की तरह कोई काम कर रहा होता है। और अगर आज देखा जाए ना, तो जो दुनिया परस्त है वो भी पागलों की तरह लगा हुआ है। बेशक मुजरिम गुमराही और दीवानगी में है, जिस दिन वो आग में अपने चेहरों के बल घसीटे जाएंगे, अल्लाहुम्मा ला तजलना मिनहुम, फरमाया जाएगा दोजख का छूना चखो। अस्तग़फिरुल्लाह, बेशक हमने एक अंदाजा से पैदा फरमाई और हमारा काम तो सिर्फ एक बात है जिसे पलक झपकना। और अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि मेरा करना तो सिर्फ एक सेकंड का काम है, जैसे पलक झपकना काम हो जाएगा, और बेशक हमने तुम्हारे जैसे बहुत से गिरोह हलाक कर दिए, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला? और उन्होंने जो कुछ किया वो सब किताबों में मौजूद है, और हर छोटी और बड़ी चीज लिखी हुई है। बेशक परहेजगार लोगों बागों नहरों में होंगे, अजीम कुदरत वाले बादशाह के हजूर सच की मजलिस में होंगे। अल्लाह ताला हम सबको इस मजलिस का हिस्सा बना दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला जो है ना, हमें बार बार वार्न कर रहे हैं, फिर कह रहे हैं ये कुरान जिसको हमने बहुत मुश्किल बना लिया है, हमें लगता है ये पढ़ना सिर्फ उल्मा का काम है या कोई बहुत ही इंटेलिजेंट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो वही पढ़ सकता है, तो अल्लाह ताला बार बार कह रहे हैं फिक्र नहीं करो, जस्ट गिव इट अ ट्राई, मैं इस कुरान को तुम्हारे लिए नसीहत बना दूंगा, आसान कर दूंगा, तुमने क्या करना है? कोशिश। और अगर मैं आज आपके सामने यहाँ बैठी हूँ ना, ये 100% अल्लाह का कलाम है और ये ट्रू है, मेरे जैसा कम इल्म कम जहन बंदा ही कोई नहीं। मुझे याद है वो रातें जब मैं बैठ के लिटरल रोती थी, मैं कहती थी मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, आई एम लॉस्ट,
क्योंकि जब आप बिल्कुल एक और दुनिया से जब कुरान की दुनिया में आ रहे होते हैं तो वसवसे भी आते हैं, डर डर भी लगता है और बिल्कुल ये घबराहट होती है कि ये बहुत मुश्किल है, मैं कैसे करूंगी। और आपके इर्द गिर्द माशाल्लाह इतने अच्छे पढ़ने वाले लोग हों, इतने इल्म वाले लोग हों, तो बंदा कहता है मेरा तो कोई हाल नहीं है, मैं तो कहीं स्टैंड नहीं करती। लेकिन जब कोशिश करते रहोगे, जब साबित कदमी से लगोगे, जरूरी क्या है, साबित कदमी, कोशिश से लगे रहो, चाहे एक स्टेप लो, चाहे थोड़ा पढ़ो, चाहे एक आयत पढ़ो, करना क्या है, पढ़ते जाना है, तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह हमें अच्छी मजलिसों का हिस्सा बनाएगा इंशाल्लाह। आगे है सूरह रहमान। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। रहमान, ये एक आयत पूरी आयत है, और रहमान यहीं पे खत्म हो जाती है, लेकिन इसमें इतना बड़ा मैसेज है कि ये मेरा कलाम है जो रहमान है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने बहुत से नाम यूज किए हैं, अजीजुल हकीम, गफ्फार, माफ करने वाला, जुलजलाले वाले इकराम, ठीक है। लेकिन रहमान जो लफ्ज है ना, वो अल्लाह ताला ने खुद अपने आप को मुखातिब करने के लिए कुरान में डिफरेंट जगह पे यूज किया है। अब जब आप इस सूरत को पढ़ेंगे ना, तो आपको पता चलेगा कि आप कितनी पावरफुल सूरत पढ़ने वाले हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इस सूरत को शुरू करने से पहले रखना चाहूंगी, रहमान जो होता है ना वो रहम से निकला है, और रहम जो है वो कहते हैं मदर्स वूम्ब। तो मेरे से मत डरो, मेरे करीब आओ, मैं रहमान हूं, कंटिन्यूसली रहमत वाला। तो अल्लाह ताला के लिए कोई मिसाल नहीं है, अल्लाह ताला की रहमत कितनी वसी हो, कभी ना उम्मीद ना हो। ये क्या है, अल्लाह ताला का एक बहुत खूबसूरत इंट्रोडक्शन जो अल्लाह ताला कुरैश मक्का को करा रहे हैं कि ठहरो, मैं तुम्हें इंट्रोड्यूस कराता हूँ कि मैं कौन हूँ। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। अर रहमान, रहमान, अल्लम अल कुरान, रहमान ने कुरान सिखाया, क्लियर कर दिया कि ये कुरान जो है ये किसका गिफ्ट है, ये अल्लाह सुभानो ताला का गिफ्ट है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान पाक बज़ाहिर हज़रत जिब्राईल अलैहि सलाम के वास्ते से आया, लेकिन दर हकीकत अल्लाह सुबहान तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा कुरान सिखाया। खलक अल इंसान, इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, इसे बयान सिखाया। शुरू की चार आयात में ही अल्लाह सुबहान तआला ने चार अजीम चीज़ों का जिक्र कर दिया, अर रहमान जिसने नाजिल किया कुरान और बनाया इंसान और इंसान को दी बोलने की कुव्वत। ये वो कुव्वत है, ये वो क्वालिटी है जो अल्लाह सुबहान तआला ने और किसी मखलूक को अता नहीं की। गुफ्तगू की सलाहियत वो चीज़ है जो इंसान को दीगर हैवानात से मुमताज़ करती है। अशम्सु वल कमरु भी हुस्बान, सूरज और चांद हिसाब से हैं, और बगैर तने वाले नबातात और दरख्त सजदा करते हैं। नबातात और दरख्त के सजदा करने से मुराद इनके सायों का सजदा करना है, इससे मुराद ये कि वो अल्लाह सुबहान तआला के हुक्म के फरमा बरदार हैं। और आसमान को अल्लाह ने बुलंद किया और तराजू रखी कि तोलने में ना इंसाफी ना करो, और इंसाफ के साथ तूल कायम करो और वजन ना घटाओ, और इसने मखलूक के लिए जमीन रखी, इसमें फल मेवे और गिलाफ वाली खजूरें हैं और भूसे वाला अनाज और खुशबूदार फूल हैं। तो ए जिनो इंस, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे, फबी ऐ आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। इज अ सूरत ऑफ अ ब्यूटिफुल इंट्रोडक्शन ऑफ अल्लाह सुबहान तआला। अगर किसी को अल्लाह की मार्फत नहीं है ना, स्पेशली छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें बिठा के बताएं कि अल्लाह ताला बताऊं कौन है जिसने ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, तो क्या हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कर सकते हैं। उनके अंदर क्यूरियोसिटी पैदा होगी, वो कहेंगे, और एक कॉन्सेप्ट डिवेलप होगा कि सब कुछ किसने बनाया है, अल्लाह सुबहानो ताला ने। मखलूक के लिए जमीन रखी, इसमें फल मेवे और गुलाब वाली खजूरें हैं और भूसे वाला अनाज और खुशबूदार फूल हैं। तो ए जिनो इंस, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। इसने इंसान की और ठीकरे जैसी बजने वाली सूखी मिट्टी से पैदा किया, और इसने जिनको बगैर धुएं वाली आग के खालिस शोले से पैदा किया। तो ए जिनो इन, तुम दोनों अपने रब सी नेमतों को झुटलाओगे। वो दोनों मशरिकों का रब है और दोनों मगरिबों का रब है। तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। इसके दो समंदर
इसने दो समंदर बहाए और दोनों मिले हुए लगते हैं। इनके दरमियान एक आड़ है कि वो एक दूसरे की तरफ बढ़ नहीं सकते। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? इन समंदरों से मोती और मरजान मोती निकलता है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? और दरिया में पहाड़ों जैसी उठती हुई कश्तियां इसी की हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? जमीन पर जितनी मखलूक है सब फना होने वाली है, और तुम्हारे रब की अजमत और बुजुर्गी वाली जात बाकी रहेगी, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? आसमान और जमीन में जितने हैं सब इसी के सवाली हैं, वो हर दिन किसी काम में है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? ए जिनों और इंसों के ग्रोह, अभी हम तुम्हारे हिसाब का कसद फरमाएंगे, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? ए जिनों और इंसानों के गिरोह, अगर तुमसे हो सके तो आसमान और जमीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ। तुम जहां निकल कर जाओगे वहां इसी की सल्तनत है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? तुम पर आग का बगैर धुएं वाले खालिस शोला और बगैर शोले वाला काला धुआं भेजा जाएगा, तो तुम एक दूसरे की मदद ना कर सकोगे, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? फिर जब आसमान फट जाएगा तो गुलाब के फूल जैसा सुर्ख हो जाएगा, जैसा सुर्ख चमड़ा, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? तो इस दिन किसी आदमी और जिन से इसके गुनाह के मुतल्लिक नहीं पूछा जाएगा, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? मुजरिम अपने चेहरों से पहचाने जाएंगे। उस दिन हमें पूछना नहीं पड़ेगा कि तुम मुजरिम हो या तुम पास हो गए हो, ये नहीं पता पूछना पड़ेगा कि तुम पास हो गए या फेल। कैसे पहचाने जाएगा? हर शख्स अपने चेहरे से। चेहरा इतना बुरा हो जाएगा, चेहरा इतना सयाह हो जाएगा अगर हमने अपने आप पे जुल्म किया, और उतना ही रोशन हो जाएगा अगर हम अच्छे काम करते। मुजरिम अपने चेहरों से पहचाने जाएंगे और इन्हें पेशानी और पाँव से पकड़ा जाएगा। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? ये वो जहन्नुम है जिसे मुजरिम झुटलाते थे। जहन्नुमी जहन्नुम से और इंतहाई खोलते हुए पानी में चक्कर लगाएंगे। तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? और जो अपने रब के हजूर खड़ा होने से डरे, इसके लिए दो जन्नतें हैं। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? शाखों वाली, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इनमें वो चश्मे बह रहे हैं, तो तुम अपने रब की कौन इनमें दो चश्मे इनमें दो चश्मे बह रहे हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इन दोनों जन्नतों में हर फल के दो दो किस्में हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? जन्नती ऐसे बिछौनों पर तकिया लगाए हुए होंगे जिनके अंदरूनी हिस्से मोटे रेशम के हैं, और दोनों जन्नतों के फल झुके हुए होंगे, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? इन जन्नतों में वो औरतें हैं कि शोहर के सिवा किसी को आंख उठाकर नहीं देखती। औरत को बहुत बड़ी एक बात बता गई है कि अगर हम जन्नती औरतें बनना चाहती हैं तो हमें कैसा बनना है, हमें किसी मर्द की तरफ आंख उठा के देखना है नहीं। हम आज अगर ये कैरेक्टरिस्टिक्स अपने अंदर लाएंगे तो जन्नत में भी हमारे लिए बहुत आसान होगा और हम जन्नत के हकदार होंगे। जिन्हें इनके शोरों से पहले ना किसी आदमी ने छुआ और ना किसी जिन ने, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? गोया वो लाल और मरजान मोती हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? नेकी का बदला नेकी है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? और इनके अलावा जन्नतें और हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? वो दोनों जन्नतें नहायत सरसब्ज दरख्तों की वजह से सहाई की झलक दे रही हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इनमें जो छलकते हुए चश्मे हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इन जन्नतों में मेवे और खजूरें और अनार हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इनमें अच्छे इखलाक वाली हसीन शक्ल वाली औरतें हैं। एक और कैरेक्टरिस्टिक्स का बताया, अच्छे इखलाक वाली हसीन शक्ल वाले औरतें हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? खैमे में पर्दा नशीन हूरे हैं, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? इनके शोहरों से पहले इन्हें ना किसी आदमी ने छुआ और ना किसी जिन ने। एक और बताया बात बताई जा रही है कि जो दुनिया की औरत है उसने आपको संभाल के रखना है, वो किसी मर्द के लिए नहीं है, वो सिर्फ अपने शोहर के लिए है। आज जो मिक्स कल्चर और गैदरिंग के नाम पे हम बहुत ज्यादा हदें पार कर देते हैं, हमने ऐसा नहीं करना। अगर हम
बनना चाहते हैं तो हमने इस कैरेक्टरिस्टिक्स को भी अपने अंदर लेकर आना है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? जन्नती सब्सकालीनों और इंतहाई खूबसूरत बिछौनों पर तकिया लगाए होंगे, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? तबारकस मुरब्बी का जिल जलाली वल इकराम, तुम्हारे रब का नाम बड़ी बरकत वाला है जो अजमत और बुजुर्गी वाला है। कितना प्यार वाला स्टाइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे है सूरह वाकया, इसमें आखिरत तौहीद और कुरान के मुतालिक कुफार के शुभात को दूर किया गया है। रोजे कयामत इंसानों के तबकात होंगे, साबिकीन होगा एक तबका, सालेहीन होगा और एक तबका होगा मुनकरीन का, और साबिकून साबिकून और साबिकून लवलून भी एक तबका होगा जो नेकियों में जल्दी करने वाले हैं। उसकी तरफ हमें बताया गया है, अल्लाह ताला हमें उसमें शामिल करे। आइए आगाज करते हैं सूरह वाकया का। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहमत वाला है। जब वाकया होने वाली वाकया हो गई, इस वक्त इसके वाकया होने में किसी को इनकार की गुंजाइश ना होगी। किस चीज की बात हो रही है? कयामत की, कि जब कयामत आ जाएगी तब इसकी वाकया होने में किसी की कोई इनकार की गुंजाइश ना होगी। किसी को नीचा करने वाली, किसी को बुलंदी देने वाली। कोई कैसे नीचा हो जाएगा कि किसी का मुंह काला होगा, उसने माल अच्छे नहीं किए होंगे, वो दोजख में जाने वाला होगा। और बुलंदी क्या जो हो सकता है दुनिया में, हम जिसको इतना आम सा बंदा समझते हो जो हमारे लिए वैल्यू नहीं करता, वो बुलंदी पे चला जाए, वो इतने अच्छे मकाम पे चले जाए। जब जमीन बड़े जोर से हिला दी जाएगी और पहाड़ खूब चूरा चूरा कर दिए जाएंगे तो वो हवा में बिखरे हुए गुबार जैसे हो जाएंगे। और ए लोगों, तुम तीन किस्म के हो जाओगे। ये बात अल्लाह ताला ने हमें पहले भी पिछली सूरतों में बताई है कि उस दिन छांट की जाएगी, उस दिन अलहदा कर दिया जाएगा सबको। कैसे? एक जहन्नुमी, एक जन्नती और एक अराफ के मकाम पे खड़े हैं, जिन्होंने अच्छे भी किए बुरे भी किए, अब उनका फैसला क्या है वो अल्लाह सुभान व तआला करेगा। तो दाएं जाने वाले जन्नती क्या ही दाएं जाने वाले हैं, और बाएं जाने वाले यानी जहन्नमी क्या ही बाएं जाने वाले हैं, और आगे बढ़ जाने वाले तो आगे ही बढ़ जाने वाले हैं। बस साबिकून साबिकून, आगे बढ़ जाने वाले, नेकियों में आगे बढ़ जाने वाले। अल्लाह ताला हम सबको इसमें शामिल कर ले, आमीन। उलाइकल मुकर्रबून, वो ही कुर्ब वाले हैं। फी जन्नातिन नईम, नेमतों के बागों में है। वो पहले लोगों में से एक बड़ा ग्रोह होगा और बाद वालों में से थोड़े होंगे। जवाहरात से जुड़े हुए तख्तों पर होंगे, इन पर तकिया लगाए हुए आमने सामने। इनके इर्द गिर्द हमेशा रहने वाले लड़के फिरेंगे, कूजों और सराइयों और आंखों के सामने बहने वाली शराब के जाम के साथ। इससे ना इन्हें सर दर्द होगा और ना इनके होश में फर्क आएगा। और फल मेवे जो जन्नती पसंद करेंगे, और परिंदों का गोश्त जो वो चाहेंगे, और बड़ी आंख वाली खूबसूरत हूरें हैं, जैसे छुपा कर रखे हुए मोती हों। इनके अमाल के बदले के तौर पर इनमें से ना कोई बेकार बात सुनेंगे और ना कोई गुनाह की बात। यहाँ पे भी एक ये बात याद रखें, दुनिया में भी जो लोग ना बेकार बात सुनते हैं ना गुनाह की बात करते हैं, वो ही उधर पहुंच सकेंगे। ये हमारे लिए अमल का पॉइंट है। कौन से लोग होंगे जो वहां पे कोई बेकार बात, वहां पे तो होगी नहीं ना बेकार बात, तो ना वो बेकार बात सुनेंगे और ना कोई गुनाह की बात, मगर सलाम सलाम कहना, सलाम सलाम, हर जगह सलामती ही सलामती होगी। और दाएं जाने वाले, क्या दाएं जाने वाले? बगैर कांटे वाले बेरों के दरख्तों में होंगे, और के गुच्छों में, और दराज साए में, और जारी पानी में, और बहुत से फलों में जो ना खत्म होंगे और ना रोके जाएंगे, और बुलंद बिछौनों में होंगे। बेशक हमने इन जन्नती औरतों को एक खास अंदाज में पैदा किया, तो हमने इन्हें कुंवारियां बनाया, मोहब्बत करने वालियां, सब एक उम्र वालियां, दाएं जाने वालों के लिए। इतने मजे की ये बात है, मुझे इतना मजा आता है कि इंशाल्लाह जब मैं भी जाऊंगी, मेरी दादी भी जाएंगी, आंटी रुखसाना भी जाएंगी, सहरबाजी भी जाएंगी, अम्मी भी होंगी, सारे होंगे, कि मैं भी दौड़ी हूँ, मेरी दादी भी साथ दौड़ी है, मेरी परदादी भी साथ दौड़ी है। तो कितनी बड़ी बिशारत, अल्लाह ताला हम सबको जन्नत वाला कर दे। मोहब्बत करने वालियां कैसे होते हैं? वो लोग जो मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, नफरत नहीं करते। कोर कैरेक्टरिस्टिक्स, जन्नत में लोग मोहब्बत करेंगे, हमें दुनिया में भी क्या करने, एक दूसरे से मोहब्बत करने है। सब एक उम्र वालियां, दाए जाने वालों के लिए। पहले लोगों में से एक बड़ा ग्रोह है, और बाद वाले लोगों में से भी एक बड़ा ग्रोह है। और बाएं जाने वाले, क्या बाएं जाने वाले हैं? शदीद गर्म हवा और खोलते पानी में होंगे, अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिन्हुम, और शदीद स्याह धुएं के साए में होंगे, जो साया ना ठंडा होगा ना आराम बख्श। बेशक वो इस दिन से पहले खुशहाल थे।
हमें कितने लोग खुशहाल नजर आते हैं। देखिए, हमेशा याद रखिएगा, मोमिन की जिंदगी एक कैद खाना है। वी के नॉट लिव आर लाइफ विदाउट एनी रूल्स एंड रेगुलेशन। ये दुनिया में पॉसिबिलिटी तो नहीं है। हमारे लिए अल्लाह ताला ने ये दुनिया क्या बनाया है? एक कैद खाना। कैद क्या होती है? कैद के रूल्स होते हैं, उसको हमने रूल्स के तरह गुजारना है ताकि हमें रिहाई मिल जाए। तो हमें अगर आखिरत की रिहाई चाहिए तो दुनिया में हमें वो चीजें अपने ऊपर लगानी पड़ेंगी, शरीयत के अहकाम मानने पड़ेंगे, अल्लाह की हदूद को नाफिज करना पड़ेगा, तभी हमें क्या मिलेगी? उस दिन रिहाई। लेकिन जो आज की दुनिया में हमें लगता है कि वो भी तो मुसलमान है लेकिन वो रूल्स फॉलो नहीं कर रहा, या वो बहुत खुशहाल है, वो दुनिया में तो खुशहाल है लेकिन आखिरत में बुरा ठिकाना होगा। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा को दीन की राह पे ले आए और तमाम लोगों को ऐसा बना दे कि सब जन्नत में जाने वाले हों। आमीन। बेशक वो इससे पहले खुशहाल थे और बड़े गुनाह पर डटे हुए थे। एक तो गुनाह करते थे और उस पर डट जाते थे कि हम तो सही कर रहे हैं, हम तो गलत नहीं कर रहे, और कहते थे क्या जब हम मर जाएंगे और मिट्टी और हड्डियां हो जाएंगे तो क्या जरूर हम उठाए जाएंगे, और क्या हमारे पहले दाब दादा भी, तुम फरमाओ बेशक सब अगले और पिछले लोग जरूर एक मोयन दिन के वक्त पर इकट्ठे किए जाएंगे। फिर ए गुमराहों, जुटलाने वालों वालों, बेशक तुम जरूर जखूम नाम के दरख्त से खाओगे, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, फिर इनसे पेट भरोगे, फिर इन पर खोलता हुआ पानी पियोगे, तो ऐसे पियोगे जैसे सख्त प्यासे ऊंट पीते हैं, इंसाफ के दिन ये इनकी मेहमानी है। अल्लाह ताला हम सबको बचाए, अल्लाह हमें जहन्नुम से दूर रखे, उसके अजाबों से दूर रखे। आमीन। हमने तुम्हें पैदा किया तो तुम क्यों सच नहीं मानते? तो भला देखो तो वो मनी जो तुम गिराते हो, क्या तुम इसे आदमी बनाते हो या हम ही बनाने वाले हैं? हमने तुम्हारे दरमियान मौत मुकरर कर दी और हम पीछे रह जाने वाले नहीं इससे कि तुम जैसे और बदल दें और तुम्हें इन सूरतों में बना दें जिनकी तुम्हें खबर नहीं, और बेशक तुम पहली पैदाइश जान चुके हो तो फिर क्यों नसीहत हासिल नहीं करते? तो भला बताओ कि तुम जो बोते हो क्या तुम इसकी खेती बनाते हो या हम ही बनाने वाले हैं? जितना मर्जी अच्छा बीज डाल दें, जितनी अच्छी जमीन तैयार कर दें, जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होगा क्या उससे निकलेगा कोई पौधा, कोई फल निकल सकता है? तो अल्लाह ताला हमें कह रहे हैं तुम तो कुछ भी नहीं कर सकते, तुम एफर्ट भी कर लोगे ना रिजल्ट निकलेगा नहीं निकलेगा, ये अल्लाह ताला डिसाइड करता है। एक ही क्लास के बच्चे होते हैं लेकिन कोई इतना सक्सेसफुल हो जाता है, कोई नहीं होता। एक ही घर के पले होते हैं, कोई हिदायत पे चला जाता है, कोई कुफर के रास्ते पे चला जाता है। किसमें से क्या निकलना है, किसके अंदर क्या है, ये कौन जानता है? ये सिर्फ मेरा अल्लाह जानता है। तो बेशक तुम पहली पैदाइश जान चुके हो तो फिर क्यों नसीहत हासिल नहीं करते? तो भला बताओ कि तुम जो बोते हो क्या तुम इस खेती बनाते हो या हम ही बनाने वाले हैं? अगर हम चाहते तो इसे चूरा चूरा घास कर देते, फिर तुम बातें बनाते रह जाते कि हम पर तावान पड़ गया बल्कि हम बेनसीब रहे। तो भला बताओ तो वो जो पानी जो तुम पीते हो क्या तुमने इसे बादलों से उतारा है या हम ही उतारने वाले हैं? अगर हम चाहते तो इसे सख्त खारी कर देते, फिर तुम क्यों शुक्र नहीं करते? तो भला बताओ तो वो आग जो तुम रोशन करते हो क्या तुमने इसका दरख्त पैदा किया या हम ही पैदा करने वाले हैं? अगेन इंटेरोगेटिव, जब किसी से क्वेश्चन किया जाता है ना, इंटेरोगेटिव स्टाइल होता है, तो उसमें सोच बेदार की जाती है। एक तरीका होता है कि आप किसी को नसीहतें करना शुरू कर दे। बच्चा बैठा है, आप उसे कहें कि ये देखो ये मशीन ऐसे बनी है, ये मशीन ऐसे बनी है, मशीन ऐसे बनी है, बच्चा सो जाएगा। एक स्टाइल होता है जिसमें हम कहते हैं अच्छा बेटा ये बताओ कि पानी कहाँ से आया, तो बच्चे का माइंड वर्क करेगा, वो कहेगा आसमान से। अच्छा फिर वो बीज कहाँ से आया? तो अल्लाह ताला का स्टाइल कितना जबरदस्त है, हमें सोचने पे मजबूर करता है कि सोना नहीं है, क्लास में खेलना नहीं है चीजों से, और क्या करना है? सोचना है और फिक्र करना है। अगर हम चाहते तो इसे सख्त खारी कर देते। और आज एक काम हमने करना है, अफ्तारी जब हम करेंगे ना, पानी को पीना है, अल्लाह का इतना शुक्र अदा करना है, इतनी सख्त प्यास लगी होती है, और जो बहुत बोलते हैं जैसे मेरी तरह लोग तो एक्सट्रीम, तो अल्लाह का इतना शुक्र अदा करना है कि अगर वाकई उसमें चीनी ज्यादा हो जाए, बहुत मीठा हो, या बहुत ज्यादा उसमें कोई ऐसी चीज, तो पीने नहीं होता। सादा पानी कितनी बड़ी चीज है, अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तूने मुझे इतनी प्यारी नेमत अदा की है। अगर हम चाहते तो इसे सख्त खारी कर देते, फिर तुम क्यों शुक्र नहीं करते? तो भला बताओ तो वो आग जो तुम रोशन करते हो क्या तुमने इसका दरख्त पैदा किया या हम ही पैदा करने वाले हैं? हमने इसे यादगार बनाया और जंगल में सफर करने वालों के लिए नफा बनाया, तो ए महबूब तुम अपने अजमत वाले रब के नाम की पाकी बयान करो।
क्या करना है, अल्लाह की बहुत तस्बीह करनी है, अल्लाह की पाकी बयान करनी है, उसकी हमदो सना करनी है। तो मुझे तारों के डूबने की जगहों की कसम, और अगर तुम समझो तो ये बहुत बड़ी कसम है, बेशक ये इज्जत वाला कुरान है, पोशीदा किताब में है, पोशीदा किताब में है, इसे पाक लोग ही छूते हैं, और तुम अपना हिस्सा ये बनाते हो कि तुम झुटलाते रहो। फिर क्यों नहीं जब जान गले तक पहुंचे, हालांकि तुम इस वक्त देख रहे हो और हमने तुमसे ज्यादा इसके करीब हैं, मगर तुम देखते नहीं। तो अगर तुम्हें बदला नहीं दिया जाएगा तो क्यों नहीं रूह को लौटा लेते अगर तुम सच्चे हो। फिर वो फोत होने वाला अगर मुकर्रब बंदों में से है तो राहत और खुशबूदार फूल और नेमतों की जन्नत है, और अगर वो दाएं जाने वालों में से हो तो ए हबीब तुम पर दाएं जाने वालों की तरफ से सलाम हो, और अगर मरने वाला झुटलाने वाले गुमराहों में से हो तो खोलते हुए गर्म पानी की मेहमानी और भड़कती आग में दाखिल किया जाना है, ये बेशक आला दर्जे की यकीनी बात है। तो ए महबूब तुम अपने अजमत वाले रब के नाम की पाकी बयान करो। कितनी छोटी सी सूरतें हैं लेकिन कितना बड़ा सबक है इसमें कि अगर अमल करोगे जन्नत मिल जाएगी, नहीं करोगे जहन्नुम मिल जाएगी। और हमने क्या करना है, अल्लाह की पाकी बयान करते रहना है, उसके फरमा बरदार रहना है। आगे है सूरह हदीद। हदीद कहते हैं लोहे को। सिफाते बारी ताला इसमें बताए गए हैं, दीन इस्लाम के तकाजे क्या है बताए गए हैं, दीन के तकाजों का अंजाम ही हमारी आखरत को या तो जन्नत में तब्दील करेगा या जहन्नुम में, ये बताया गया है। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। अल्लाह की पाकी बयान की हर इस चीज ने जो आसमान और जमीन में है, और वो ही इज्जत वाला हिकमत वाला है। आसमानों और जमीन की सल्तनत सब इसी के लिए है, वो जिंदगी और मौत देता है और वो हर चीज पर कादिर है, वही अव्वल और आखिर और जाहिर और बातिन है। चार चीजें इकट्ठी कर दी, अव्वल सबसे पहले, सबसे आखिर तक कौन है, अल्लाह, जाहिर जो नजर आता है और बातिन जो नजर भी नहीं आता, वही अव्वल और आखिर और जाहिर और बातिन है और सब कुछ जानता है, वही है जिसने आसमान और जमीन 6 दिन में पैदा किए, फिर अर्श पर इस्तवा फरमाया जैसा इसकी शान के लायक है, वो जानता है जो कुछ जमीन के अंदर जाता है और जो कुछ इससे बाहर निकलता है और जो कुछ आसमान से उतरता है और जो कुछ इसमें चढ़ता है, और वो तुम्हारे साथ है जहां भी तुम हो। याद रखने वाली बात है, अल्लाह मेरे साथ है, मैं जहां भी हूं मैं छुप नहीं सकती, और अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। अगर इसी आयत पे ही यकीन आ जाए ना कि अल्लाह मेरे साथ है, मैं जहां कहीं हूं और अल्लाह मुझे देख रहा है, क्या हिम्मत भी हो सकती है गलत काम करने की? नहीं। लेकिन इंसान क्या है, भूल जाने वाला इंसान क्या है, भूल जाने वाला, दुनिया में गुम हो जाने वाला, हम फिर भूल जाते हैं, फिर दुनिया में गुम हो जाते हैं। आसमान और जमीन की सल्तनत इसी के लिए है, और अल्लाह ही की तरफ सब कामों का लौटाया जाना जाता है, रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और वो दिलों की बात जानने वाला है। हमें वो इंसान कितना प्यारा लगता है जो हम कोई बात सोच रहे हैं और वो बात कर दे, कहते हैं यार तुम मुझे सही समझती हो, तुम मेरे दिल की बात जानती हो। अल्लाह सुभान व तआला कौन है जो हमारे दिल में क्या है वो भी जान लेता है। अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाओ और इसकी राह में इस माल में से खर्च करो जिसमें अल्लाह ने तुम्हें दूसरों का जानशीन बनाया, तो तुम में जो ईमान लाए और उन्होंने खर्च किया इनके लिए बड़ा सवाब है। ये माल जो हम अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, बहुत से लोगों ने भी ज़कात दी, सदकात कर रहे हैं, क्या वो अपने मालों में से कर रहे हैं? नहीं, किसके माल से कर रहे हैं? अल्लाह के माल से जो अल्लाह ने उन्हें दिया, तो हमने हमेशा दूसरों का हिस्सा उसमें रखना है। और ए लोगों तुम्हें क्या है कि तुम अल्लाह पर ईमान ना लाओ, हालांकि रसूल तुम्हें बुला रहे हैं, और अपने रब पर ईमान लाओ और बेशक अल्लाह तुमसे अहद ले चुका है। कौन सा अहद? वादा अल्लाह जो अल्लाह ताला हम सबसे ले चुका है। और दूसरा है कौन सा है, जो हम खुद करते हैं अल्लाह से कलमा पढ़ के, या अल्लाह हम आप पे बिलीव करते हैं, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह एंड हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज हिज मैसेंजर। जब हमने पढ़ लिया है तो हमने अल्लाह से वादा कर लिया कि हम आपकी बात मानेंगे। अल्लाह तुमसे अहद ले चुका है, अगर तुम यकीन रखते हो, वही है जो अपने बंदे पर रोशन आयतें उतारता है ताकि तुम्हें अंधेरों से नूर की तरफ ले जाए, और बेशक अल्लाह तुम पर जरूर मेहमान मेहरबान रहमत वाला है। और तुम्हें क्या है कि तुम अल्लाह की राह में खर्च ना करो, हालांकि आसमान और जमीन सबका वारिस अल्लाह ही है। तुम में फतह से पहले खर्च करने वाले और जहाद करने वाले बराबर नहीं, वो बाद में खर्च करने वाले और लड़ने वालों से मर्तबे में बड़े हैं, और इन सब का अल्लाह ने सबसे अच्छी चीज का वादा फरमा लिया है, और अल्लाह तुम्हारे कामों से खबरदार है। फतह मक्का से पहले खर्च करने वाले जो लोग थे,
या जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत की थी, या जो अंसारुल्लाह थे, क्या वो उनके बराबर है कि जब फतह आ गई वो दीन पे खर्च करेंगे? जब कुछ भी नहीं होता ना किसी के पास, तो जब वो अल्लाह की राह में खर्च करता है वो बहुत बड़ी चीज है, और जब सब कुछ आ जाए और खर्च किया जाए तो वो वैल्यू नहीं होती। आपके पास वक्त नहीं है और दीन का कोई काम आ गया है, फिर भी आपने वक्त निकाला और अल्लाह के काम को नहीं छोड़ा, उसकी ज्यादा अल्लाह ताला वैल्यू लगाएगा, या वो जब आप फारिग थे आपको दीन का काम आ गया आपने कर लिया? जब वक्त नहीं था लेकिन आपने अल्लाह की रस्सी को नहीं छोड़ा, आपने कहा अल्लाह ताला आपको तो मैंने नहीं छोड़ना, आप एक काम को तो नहीं छोड़ना, बाकी दुनिया छुट्टी है तो छुट जाए, क्या होगा ज्यादा से ज्यादा? तो अल्लाह ताला कहते हैं जो भी कोशिश करोगे मैं देख रहा हूँ। कौन है जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे? कर्ज से क्या मुराद है यहाँ पे? अल्लाह के दीन को फैलाना, ये है अल्लाह को कर्ज दे देना। क्योंकि दीन को फैलाने के लिए अल्लाह ताला ने उम्मते मोहम्मदी को अब ये जिम्मेदारी दे दी है। अब वो हर बंदा डिफरेंट फॉर्म में करेगा, कोई दीन में, कोई अपनी स्पीच के थ्रू कर रहा है, कोई अपने माल के थ्रू कर रहा है, कोई जगह प्रोवाइड करके कर रहा है, कोई फाइनेंस करके कर रहा है। तो डिफरेंट तरीकों से अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, कौन है जो मुझे कर्ज दे? क्या अल्लाह को हमारे कर्ज की जरूरत है? नहीं, ये वो एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट है जो अल्लाह हमें देना चाहते हैं कि मैंने तुम्हें दे दिया है, इफ यू वॉन्ट टू अवेल इट, तुम एक्स्ट्रा काम करो तो मैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज दे दूंगा। तो हमने क्या करना है, अल्लाह को इंशाल्लाह बेहतरीन कर्ज देना है। कौन है जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे? तो अल्लाह इसके लिए इनको कई गुना बढ़ा देगा और इनके लिए अच्छा अजर है। मत घबराएं दीन की खिदमत करते हुए, मत घबराएं दीन के लिए स्पेंड करते हुए। अल्लाह क्या कह रहा है, मैं कई गुना, ये नहीं कहा एक गुना, ये नहीं कहा दो गुना, मैं कई गुना बढ़ा के तुम्हें दूंगा। हो सकता है दुनिया में इतना दे दूं और अल्लाह देता है, और हो सकता है आखिरत में, हो नहीं सकता बल्कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह आखिरत में हमें देगा। जिस दिन तुम मोमिन मर्दों और ईमान वाली औरतों को देखोगे कि इनका नूर इनके आगे और इनके दाएं जानिब दौड़ रहा होगा, ये कौन सा नूर है जो पुले सरात पे हमारे गाइड करने में मदद देगा? इतना सख्त, आपको पता है कि जन्नत जो है वो जहन्नुम के ऊपर है, नीचे जहन्नुम है, ऊपर जन्नत है, पहले पुल है, पुल सरात। आपका जितने अमाल, जितना नूर आपको दिया गया है, आप उसकी लाइट में उसको तय करेंगे। कुछ का नूर इतना ज्यादा होगा कि वो दूसरों को भी राह दिखाएंगे, कुछ का एक नाखून के बराबर होगा कि वो ऐसे ऐसे आराम आराम से चल रहा होगा, और कुछ का होगा ही नहीं, उसको कुछ नजर ही नहीं आ रहा, और फिर वो कहाँ गिर जाएगा? जहन्नुम में। पुल सिरात से आगे कौन सा पुल है जिसमें इंसान अपने हकूकों का फैसला माशाल्लाह, वो आएगा और फिर आएगी जन्नत। हमें हकूकुल्ला और हकूकुल इबाद पूरे करके उनसे गुजर के ही जन्नत मिलेगी। जिस दिन तुम मोमिन मर्दों और ईमान वाली औरतों को देखोगे कि इनका नूर इनके आगे और इनके दाएं जानिब दौड़ रहा है, फरमाया जाएगा आज तुम्हारे सबसे ज्यादा खुशी की बात वो जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, तो हैं तुम इनमें हमेशा रहोगे, यही बड़ी कामयाबी है। फौजुल अजीम क्या है, बड़ी कामयाबी क्या है, कि अल्लाह ताला हमें उस दिन हमसे राजी हो जाए जिस दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें मुसलमानों से कहेंगे हम पर नजर कर दो, हम तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर लें। अल्लाह अकबर, आपसे मांग रहे होंगे जो आज अमल नहीं कर रहे कि हम पे नजर कर दो, हमें थोड़ा सा नूर दे दो। तुम अपने पीछे लौट जाओ तो वहां नूर ढूंढो, कहा जाएगा तुम अपने पीछे लौट जाओ और वहां नूर ढूंढो, जब भी इनके दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाजा होगा जिसके अंदर की तरफ रहमत और बाहर की तरफ अजाब है। बहुत से मुफस्सरीन कहते हैं कि ये एराफ का जो जगह है जहाँ पे बीच में लोग खड़े होंगे, एक तरफ क्या है जन्नत और दूसरी तरफ क्या है जहन्नुम, ये यहाँ पे उसका जिक्र है। मुनाफिक मुसलमानों को पुकारेंगे क्या हम तुम्हारे साथ ना थे, वो कहेंगे क्यों नहीं, मगर तुमने तो अपनी जानों को फितने में डाला और मुसलमानों के नुकसान के मुंतजर रहे और शक में पड़े रहे और झूठी ख्वाहिशात ने तुम्हें धोखे में डाले रखा, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आ गया और बड़े फरेबी ने तुम्हें अल्लाह के बारे में धोखे में डाले रखा, तो आज ना तुमसे कोई फिदिया लिया जाएगा ना ही खुले काफिरों से, तुम्हारा ठिकाना आग है, वो आग ही तुम्हारी साथी है और क्या ही बुरा ठिकाना है। अल्लाहुम्मा ला तजलना मिनहुम। मुनाफिक जो है ना वो काफिरों से भी निचले दर्जे में, सबसे निचले दर्जे जहन्नुम के, उसमें मुनाफिक होगा। मुनाफिक कौन होता है? जो कलमा तो पढ़ता है अल्लाह की नहीं मानता, अल्लाह को मानता है लेकिन अल्लाह की नहीं मानता। अपने आप से सवाल करें कहीं किसी तरह मैं मुनाफिक तो नहीं हूँ।
देखें कि क्या मैं ऐसी चीज कर रही हूँ कि मैं सुन के सुन सुन के सुनी हो चुकी हूँ। अल्लाह ताला हमें क्या कह रहे हैं, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया कि इनके दिल अल्लाह की याद और इसके हक के लिए झुक जाएं जो नाजिल हुआ, और मुसलमान इन जैसे ना हो जिन्हें पहले किताब दी गई खास हो गई, तो इनके दिल सख्त हो गए और इनमें बहुत से फासिक हैं। फासिक कौन होता है? जो गुनाह करता है और अलल ऐलान गुनाह करता है और वो शर्म भी नहीं करता। ये गलत बात है। फिस्क क्या है? फासिक कौन है? जो गुनाह तो करता है लेकिन उस पर शर्मिंदा भी नहीं होता। और मुनाफिक कौन है? जो गुनाह करता है लेकिन छुपा छुपा के करता है, ओपनली नहीं करता है। तो ये बहुत ज्यादा दो डिफरेंट कैटेगरीज हैं। जान लो कि अल्लाह जमीन को इसके मरने के बाद जिंदा करता है। बेशक हमने तुम्हारे लिए निशानियां हम तुम्हारे लिए निशानियां बयान फरमा देंगे निशानियां बयान फरमा दें ताकि तुम समझो। बेशक सदका देने वाले मर्द और सदका देने वाली औरतें और वो जिन्होंने अल्लाह को अच्छा कर्ज दिया, इनके लिए कई गुना बढ़ा दिया जाएगा और इनके लिए इज्जत का सवाब है। और जो अल्लाह और इसके सब रसूलों पर ईमान लाए वही अपने अपने रब के नजदीक सिद्दीक हैं। सिद्क जो है, सिद्दीक जो है ना, यहाँ पे जो है सिद्दीकून जो लफ्ज है, ये सिद्क इसका जो है सिद्क से निकला है। सिद्क के छह मरातब हैं। एक है जबान का सिद्क होना, यानी जबान का बिल्कुल सही साफ होना, नीयत का सिद्क होना, नीयत का सच्चा होना। तीसरा अजम का सिद्क होना, यानी आपका अजम जो है वो खालिसन अल्लाह के लिए हो। चौथा है अजम पूरा करने का सिद्क होना, यानी इरादा तो कर दिया लेकिन पूरा करने की भी नीयत हो और उसमें सच्चाई हो कि मैंने ये काम करना है। तब तक कोई ऐसा काम ना करना जब तक बातिन इस सिफ्त से मुत्तसिफ ना हो। और छठा है मुकामाते दीन, जैसे जोहद, तवक्कल, सबर वगैरह की हकीकत का दिल से ख्वाह होना और इसके जाहिर पर कनात ना करना। ये सिद्दीकियत के मकाम है। हम कुछ कुछ जगहों पे सिद्दीक होते हैं और कुछ कुछ जगहों पे नहीं होते हैं, लेकिन हमने क्या करना है, हमने जबान से भी सिद्दीक बनना है, हमने नीयत से भी सिद्दीक करना है, हमारा अजम और इरादा भी सच्चाई के लिए हो, हमने पूरा करने का भी जो इरादा करते हैं वो भी सच्चाई से करना है, और कोई ऐसा काम भी नहीं करना जो सिद्दीकियत के मकाम को जायल कर दे। और वो जो अल्लाह और उसके सब रसूलों पर ईमान लाए वही अपने रब के नजदीक सिद्दीक हैं। तो ये सिद्दीक की क्या क्राइटेरिया है ये आपको बताया है। और गवाह है और इसके लिए इनका सवाब है और इनका नूर है। और जिन्होंने कुफर किया और हमारी आयतें झुटलाई वो दोजखी हैं। जान लो कि दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ खेल कूद और जीनत और आपस में फख्र और गुरूर करना और मालों और औलादों में एक दूसरे पर ज्यादती चाहना है। कहते हैं ना, दिस वर्ल्ड इज अ स्टेज, एवरीवन इज प्लेइंग इट्स पार्ट एंड दैट इज ट्रू। क्या है, कुछ लोग खेलकूद में डूबे हुए हैं, कुछ किसी को नीचा दिखाने के लिए, कुछ गुरूर कर रहे हैं मेरे पास इतना दौलत है, कुछ औलाद के पीछे पड़े हुए हैं, कुछ माल के पीछे पड़े हुए हैं। दुनिया की जिंदगी ऐसे है जैसे वो बारिश जिसका उगाया हुआ सब्जा किसानों को अच्छा लगे फिर वो सब्जा सूख जाता है तो तुम इसे जर्द देखते हो, फिर वो पामाल किया हुआ बेकार हो जाता है। और आखिरत में सख्त अजाब है और अल्लाह की तरफ से बख्शिश और इसकी रजा भी है। और दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ धोखे का सामान है। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ किसका सामान है, धोखा। और ये वो धोखा है जो इंसान खुद खाता है, उसको पता है ये दुनिया धोखा है लेकिन फिर भी इसी दुनिया के पीछे पड़ा हुआ है। अपने रब की बख्शिश और इस जन्नत की तरफ एक दूसरे से आगे बढ़ो। देनी अपने रब की बख्शिश और इस जन्नत की तरफ एक दूसरे से आगे बढ़ जाओ जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन की वुसअत जैसी है। कितनी बड़ी जन्नत, चौड़ाई कितनी है, और जन्नत एक नहीं है, जन्नतों के 100 दर्जे हैं। तो सोचें चौड़ाई कितनी है आसमान और जमीन कितनी बड़ी होगी। तंग जगह में होते हैं, हमें तंगी होती है ना, इतनी बड़ी अल्लाह ताला जगह दे देगा, फिरो जो मर्जी करो। जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन की वुसअत जैसी है, अल्लाह और इसके सब रसूलों पर ईमान लाने वालों के लिए तैयार की गई है। ये अल्लाह का फजल है जिसे चाहे दे, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। जमीन में और तुम्हारी जानों में जो मुसीबत पहुंचती है वो हमें हमारे इसे पैदा करने से पहले ही एक किताब में लिखी हुई है। ये तकदीर की बात हुई है, लोहे महफूज में सब कुछ अल्लाह सुभान व तआला ने लिख दिया है। तो हमें क्वेश्चन नहीं करना तकदीर को। जहां पे भी मैं ये तकदीर को क्वेश्चन करती हूँ ना, मैं वहां पे गलती करती हूँ और मैं शैतान के विशेष सर्कल में फंस जाती हूँ। क्या करना है, क्या चीजें जो तकदीर को बदल सकती है? दुआ। दुआ।
दुआएं करनी है, ढेर सारी दुआएं करनी है, ताकि अल्लाह ताला हमारे लिए अगर कोई बुरी चीज लिखी है तो वो भी सही हो जाए। जमीन में और तुम्हारी जानों में जो मुसीबत पहुंची है वो हमारे इसे पैदा करने से पहले ही एक किताब में लिखी हुई है, बेशक ये अल्लाह पर आसान है, ताकि तुम इस पर गम ना खाओ जो तुमसे जाती रहे, और इस पर इतराओ नहीं जो तुम्हें अल्लाह दे रहा है। यानी जो चला गया है उस पर गम नहीं खाओ। अगर औलाद अल्लाह ने ले लिया वापस तो गम नहीं खाओ, माल ले लिया अल्लाह ने तो नहीं, और अगर दिया है ज्यादा तो इस पे इतराना भी नहीं है। ना बहुत मायूस होना है, ना ओवर एक्साइटेड होके और खुशियों में चले जाना है, बल्कि मौतदिल रास्ता रखना है। और अल्लाह हर मुतकब्बिर बुराई जताने वाले को नापसंद करता है। वो जो बुखल करें और लोगों को बुखल करने का कहें और जो मुंह फेरे, तो बेशक अल्लाह ही बेनियाज हमद के लायक है। बेशक हमने अपने रसूलों को रोशन दलीलों के साथ भेजा और इसके साथ किताब और अदल के तराजू की तराजू उतारी, ताकि लोग इंसाफ पर कायम हो। और हमने लोहा उतारा, इसमें सख्त लड़ाई का सामान है। क्या है? जरहे जो लोहे से बनती हैं। सबसे पहले किसने बनाई थी जरा? दाऊद ने। हजरत दाऊद ने बनाई थी। उन्होंने एबिलिटी दी थी अल्लाह ताला ने कि वो हाथ में लोहा पकड़ते थे तो वो नरम हो जाता। और हमने लोहा उतारा, इसमें सख्त लड़ाई का सामान है और लोगों के लिए फायदे हैं, और ताकि अल्लाह इस शख्स को देखे जो बगैर देखे अल्लाह और इसके रसूलों की मदद करता है। बेशक अल्लाह कुवत वाला और गालिब है। और बेशक हमने नूह और इब्राहिम को भेजा और इसकी औलाद में नबूवत और किताब रखी, तो इनमें कोई हिदायत याफ्ता है और इनमें कोई बहुत ज्यादा फासिक है। फासिक कौन होता है? जो अल्लाह ऐलान बुराई करता है। कौन है? कुछ है जो हिदायत मांगते हैं और कुछ अल्लाह ऐलान बुराइयों में लगे होते हैं। फिर हमने इनके पीछे इनके कदमों के निशानात पर अपने मजीद रसूल भेजे और इनके पीछे ईसा बिन मरियम को भेजा और इसे इंजील अता फरमाई और इसके पैरोकारों के दिल में नरमी और रहमत रखी, और रहबानियत दुनिया से कतए ताल्लुकी को इन्होंने खुद ऐजाद किया। क्या इस्लाम में रहबानियत अलाउ है? लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने तो रहबानियत तुम्हें अलाउ नहीं की। यू कैन नॉट बी अ राहिब। इस्लाम में रहबानियत नहीं है। तो क्या करना है? सबको साथ लेके चलना है, अपनी आजमाइशों से पे पूरा उतरना है, हुकुल्ला और हुकुकुल इबाद दोनों पूरे करने हैं। और रहबानियत दुनिया से कतई ताल्लुकी को उन्होंने खुद इजाद किया और हमने इन पर यह मुकरर ना किया था। हाँ, अल्लाह की रजा तलब करने के लिए उन्होंने ये बिद्दत इजाद की, अल्लाह की रजा तलब करने के लिए। इसी तरह हमने जितनी बिदात निकाली है ना, वो आपको सवाब नहीं मिल रहा, वो उल्टा आप गुमराह हो रहे हैं, उल्टा अजाब आपके ऊपर आ रहा है। हमेशा याद रखें, इबादत वो करें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से साबित है। सही सनद चेक करना बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। बगैर सनद चेक हुए किसी भी अमाल को हमने अपनाना है? नहीं अपनाना, और ना फॉरवर्ड करना है। इन्होंने ये बिदत इजाद की, फिर इनकी वैसी रियायत ना की जैसी रियायत करने का हक था, तो इनमें ईमान वालों को हमने इनका सवाब अता किया और इनमें से बहुत से नाफरमान थे। ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और इसके रसूलों पर ईमान लाओ, तो वो अपनी रहमत के दो हिस्से तुम्हें अता फरमाएगा और वो तुम्हारे लिए एक ऐसा नूर कर देगा जिसके जरिए तुम चलोगे और वो तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। ताकि अहले किताब जान लें कि वो अल्लाह के फजल में से किसी चीज पर कुदरत नहीं रखते, और ये कि सारा फजल अल्लाह के हाथ में है, वो जिसे चाहता है देता है और अल्लाह बड़े फजल वाला है। या अल्लाह हम सब पे अपना फजल कायम रखना। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब हम स्टार्ट करेंगे पारा नंबर 28 जिसका नाम है कद समय अल्लाहु, बेशक सुन लिया अल्लाह ने। कुरान में डिफरेंट जगहों पे आम लोगों की बात खास करके बता दी और हमें ये सिखा दिया कि अगर तुम अल्लाह से कनेक्टेड हो तो अल्लाह तुम्हारी दिल की बात पे फैसले भी दे देगा। इस सूरत का आगाज करने से पहले ये देखिएगा कि जो पहली ही आयत है क्यों नाजिल की गई। ये बहस करने वाली एक खातून थी, यहाँ पे जो इसमें आगे इसमें जिक्र आएगा, हम पहले इसको डिस्कस कर रहे हैं। हजरत खौला बिनते सौलबा रजी अल्लाह ताला अनहा जो हैं, उनके शोहर हजरत औस बिन सामित रजी अल्लाह ताला अनहो ने किसी बात पर इन्हें कह दिया, तू मुझ पर मेरी माँ की पुश्त की मिसल है। इसको क्या कहते थे? जहार। जहार कैसे था? तो इन्होंने, इनके हस्बैंड जो थे, उन्होंने कोई ऐसी बात कह दी। इस जमाने में इन्हें तलाक शुमार किया जाता था और अभी तक जहार से मुतलिक कोई नया शरी हुक्म नहीं आया था। आप रजी अल्लाह ताला अनहा को शोहर से किसी तरह जुदाई गवारा नहीं थी, बहुत मोहब्बत करती थी अपने मियाँ से, और मियाँ इतने बूढ़े हो चुके थे कि वो अपना ख्याल खुद नहीं रख सकते थे, वो उनके उनके ऊपर डिपेंडेंट थे।
इसलिए बारगाह रिसालत में अपनी मजबूरियां बयान करके इस मसले से मुतलिक बार बार अर्ज की और जब ख्वाहिश के मुताबिक हुक्म न मिला तो बारगाह इलाही में अपनी बेकसी की फरियाद की, इस पर आयात नाज़िल। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, मैं सुन लूंगा तुम्हारे दिल का हाल, तुम एक दफा दिल से तो मुझे बुलाओ। पता है हमारी अल्लाह क्यों नहीं सुनता, हम दिल से बुलाते ही नहीं उसको। और जब जब अल्लाह को दिल से बुलाएंगे ना, यकीन जाने गैब से अल्लाह ऐसी ऐसी चीजें दिखाता है कि बंदा कहता है वाकई अल्लाह सुनता है। और आम आम सहाबिया की बात, कितनी वो पायस होंगी, मैं सोचती हूँ कितनी नेक होंगी, वो अल्लाह के कितने करीब होंगी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बार बार पूछ रही थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जवाब नहीं देते क्योंकि कोई हुक्म नहीं आया था, वो जवाब नहीं दे सकते। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला कि मैं भी उसी मस्जिद के पास वाले हिस्से में थी और मुझे उनकी आवाज नहीं आ रही थी कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बात करी, मुझे ये पता था कोई बात करी है, क्या बात करी ये नहीं, और सातों आसमानों में बैठे मेरे अल्लाह ने सुन ली। कितनी खूबसूरत बात है और कितनी जबरदस्त बात है जो हमें बताती है कि अगर हम दिल से अल्लाह को बुलाएंगे तो वो सुन लेगा। अगर आपके अमाल हैं, आपके अंदर ईमान है, आपके अंदर खलूस है, आप अल्लाह से मांगेंगे तो क्या वो नहीं सुनेगा, वो इंशाल्लाह सुनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। बेशक अल्लाह ने इस औरत की बात सुन ली जो अपने शोहर के मामले में आपसे बहस कर रही थी, शोहर की साइड ले रही थी, बहस कर रही थी कि अब जहार तो हो गया है, मैं छोड़ना नहीं चाहती, कोई सूरत निकाल दें, कोई ऐसा फतवा दे दें, कोई ऐसी बात कर दें कि मैं अपने शोहर को ना छोड़ू। और इनका नाम कहता है हजरत खौला बिनते सौलेबा रजी अल्लाह ताला अन्हा, और अल्लाह की बारगाह में शिकायत करती है और अल्लाह ने तुम दोनों की गुफ्तगू और अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है। बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। तुम में से वो लोग जो अपनी बीवियों को अपनी माँ जैसी कह बैठे हैं, बेसिकली रिज़्हार के बारे में बता रहे हैं कि बीवियों को माँ जैसी नहीं कहना। तुम में से वो लोग जो अपनी बीवियों को अपनी माँ जैसी कह बैठे हैं, वो इनकी माएँ नहीं, इनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने इन्हें जन्म दिया, और बेशक वो जरूर नापसंदीदा और बिल्कुल झूठ बात कहते हैं, और बेशक अल्लाह जरूर बहुत माफ करने वाला, बहुत बख्शने वाला है। आगे बताया जा रहा है कि अगर जिहार कर दिया है तो फिर आपने इसका क्या कुफारा देना है, और जो अपनी बीवियों को अपनी माँ जैसी कहें, फिर अपनी कही हुई बात का तिदराक यानी तिलाफी करना चाहें और तौबा करना चाहें, इसका कुफारा मियाँ बीवी को एक दूसरे को छूने से पहले क्या है, कुफारा एक दूसरे को हाथ लगाने से पहले क्या कुफारा देना पड़ेगा, एक गुलाम आजाद करना है, ये वो है जिसकी तुम्हें नसीहत की जाती है और अल्लाह तुम्हारे कामों से खूब खबरदार है। फिर जो शख्स गुलाम ना पाए, ये देखें अल्लाह कितना रहमान, अल्लाह ने ऑप्शन देती है, गुलाम नहीं है तुम इतने अमीर नहीं हो तो क्या करोगे, फिर जो शख्स गुलाम ना पाए तो मियाँ बीवी के एक दूसरे को छूने से पहले लगातार 2 महीने के रोजे रखना शोहर पर लाजिम है। फिर जो रोजे की ताकत ना रखता हो, अब 2 महीने के रोजे सोचे कंटिन्यूसली रखना है आपने 2 महीने के, और अगर बीच में छोड़ दिया फिर गिनती 1 से शुरू हो गया, ये नहीं कि आप उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। और किस पे लागू की है, शोहर पे। बेसिकली ये इतना सख्त रूल क्यों है, ताकि लोग अपनी जबानों को लगाम दें। ये अरब में इतना कॉमन हो गया था कि वो माँ जैसी कह के ना औरत को इतना जुल्म करते थे, उस पर उसको टॉर्चर देते थे, तो इतनी सख्त हद क्यों लगाई गई, ताकि जबानों को लगाम दिया जाए। और आज हमें भी चाहिए कि अपने बेटों को लाजमी सिखाएं कि किसी की बेटी लेकर आ रहे हो अपनी जबान को लगाम दो, कोई ऐसी बात ना करो कि अल्लाह की हदूद को तुम पामाल करो। एक दूसरे को छूने से पहले लगातार 2 महीने के रोजे रखना शौहर पर लाजिम है। फिर जो रोजे की ताकत ना रखता हो तो 60 मस्कीनों को खाना खिलाना लाजिम है। ये इसलिए कि तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो, और ये अल्लाह की हदें हैं और काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करते हैं, इन्हें जलील और रुसवा कर दिया जाएगा जैसे इनसे पहले लोग जलील और रुसवा कर दिए गए। और बेशक हमने रोशन आयतें उतारी और काफिरों के लिए रुसवा कर देने वाला अजाब है, जिस दिन अल्लाह इन सबको दोबारा जिंदा करेगा, जिंदा करके उठाएगा, फिर वो इन्हें इनके अमाल बताएगा। अल्लाह ने इन अमाल को गिन रखा है और वो लोग इन्हें भूल गए हैं, और अल्लाह हर चीज पर गवाह है। वो लोग इन्हें भूल गए हैं और अल्लाह हर चीज पर गवाह है। ए बंदे, क्या तूने ना देखा कि अल्लाह जानता है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, जहां कहीं 3 शख्सों की सरगोशी हो तो इनमें चौथा कौन है, अल्लाह। जहां कहीं 3 शख्सों की सरगोशी हो तो इनमें चौथा अल्लाह है, और 5 की सरगोशी हो तो वो अल्लाह ही इनका छठा होता है, और इससे कम और इससे ज्यादा जितने भी लोग हो अल्लाह इनके साथ होता है, वो जहां कहीं भी हो। फिर अल्लाह इन्हें कयामत के दिन बता देगा जो कुछ उन्होंने किया, बेशक अल्लाह हर चीज को खूब जानता है। अल्लाह ताला चाहते हैं कि हमारा
बातिन भी पाक हो जाए, हमारा जाहिर भी पाक हो जाए। इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें वॉर्न किया है, क्या तुमने इन्हें ना देखा जिन्हें पोशीदा मशवरों से मना फरमाया गया था। नजवा कहते हैं, इज्तिमाई गीबत का नाम जो है वो नजवा है, मतलब कि मशवरे करेंगे, बैठेंगे और डिस्कस करेंगे कि बुराइयां कैसे की जाएं, गीबतें कैसी की जाएं, उल्टे काम कैसे किया जाएं, इसको क्या कहा गया है, नजवा। क्या तुमने इन्हें ना देखा जिन्हें पोशीदा मशवरों से मना फरमाया गया था, फिर वो इसी काम की तरफ लौटते हैं जिनसे इन्हें मना किया गया है, और आपस में गुनाह और हद से बढ़ने और रसूल की नाफरमानी के मशवरे करते हैं, और जब तुम्हारे हजूर हाजिर होते हैं तो उन अल्फाज से तुम्हें सलाम करते हैं जिनसे अल्लाह ने तुम्हें सलाम नहीं फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मिलते थे ना यहूदी और कुफार, तो अस्सलाम वालेकुम नहीं कहते, अस्सलाम वालेकुम, जैसे आज भी कुछ लोग करते हैं, इतने बुरे तरीके से सलाम करते हैं या अजीब व गरीब तरीके से, और ऐसे लफ्ज बोलते थे जिसका मतलब होता था नाउज़ु बिल्लाह तुम पे मौत हो, इतनी गलत बातें करते थे। तो क्या कह रहा है अल्लाह सुभान व तआला, जब तुम्हारे हजूर हाजिर होते हैं तो उन्हें उन अल्फाज में से जो तुम्हें सलाम करते हैं जिससे अल्लाह ने तुम्हें सलाम नहीं फरमाया, और वो अपने दिलों में कहते हैं कि हमारी बातों की वजह से अल्लाह हमें क्यों अजाब नहीं देता, चैलेंज करें, अपने दिलों में कहते हैं कि हमारी बातों की वजह से अल्लाह हमें क्यों अजाब नहीं देता, इन्हें जहन्नुम काफी है और वो इसमें दाखिल होंगे, और क्या ही बुरा ठिकाना है। क्या हमें बोलना चाहिए, अस्सलामु अलैकुम, और इसका जवाब क्या है, वा अलैकुमुस्सलाम, सही तरीके से सलाम करना है और सही तरीके से जवाब देना है। ए ईमान वालों, जब तुम आपस में मशवरा करो तो गुनाह और हद से बढ़े और रसूल की नाफरमानी का मशवरा ना करो, और नेकी और परहेजगारी का मशवरा करो, और अल्लाह से डरो जिसकी तरफ तुम्हें इकट्ठा किया जाएगा। हमें क्या बताया है, हमें किसी के खिलाफ प्लानिंग करते हुए मशवरा नहीं करना, हमें मशवरा कब करना है, जब हम अच्छे काम कर रहे हैं, कि हमने ये चीज करनी है, आओ मशवरा करते हैं, देखिए हम इसको कैसे करें, ये नहीं करनी कि अब देखना उसको हमने बुरा दिखाना है, आओ मशवरा करेंगे कैसे करेंगे। बुराई का मशवरा नहीं करना, अच्छाई का मशवरा करना है। वो पोशीदा मशवरा, पोशीदा मशवरा किसको कहते थे, नजवा, नजवा का मतलब है वो पोशीदा मशवरा तो शैतान ही की तरफ से है, ताकि वो ईमान वालों को गमगीन करे, और वो अल्लाह के हुक्म के बगैर ईमान वालों का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, और मुसलमानों को तो अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। ए ईमान वालों, जब तुमसे कहा जाए कि मजलिसों में जगह को शादा करो तो जगह को शादा कर दो, अल्लाह तुम्हारे लिए जगह को शादा फरमाएगा, और जब कहा जाए खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाओ। एक दिन चंद बदरी सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम बारगाहे रिसालत में इस वक्त पहुंचे जब बैठने की जगह भर चुकी थी, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने करीब वालों को उठाकर उनके लिए जगह बना दी। उठने वालों को इतना बुरा लगा कि इस पे आयत उतर। देखिए कुछ लोग होते हैं ना जो दीन पे जमे होते हैं या वो पुराने होते हैं, क्या बंदा किसी बाहर वाले को काम कह सकता है या अपने वाले को काम कह सकता है? तो अगर कोई मजलिस में है ना, एकदम से कोई नए लोग आ गए, तो हमें नए लोगों को वेलकम करने वाले के, अगर पुराने लोगों को उठा के थोड़ा दूर भी बिठाना पड़े ना जो दूर बैठे हैं, तो उन्हें बुरा नहीं बनाना, क्योंकि आप पुराने हो, आप अपने हो, तो आपने समझना है इस बात को, और किसको जगह देनी है, जो नए लोग हैं। अल्लाह ताला ने हमें कितनी प्यारी प्यारी बातें हमें सिखा दी। ए ईमान वालों, जब तुमसे कहा जाए कि मस्जिदों में जगह कुशादा करो तो जगह कुशादा कर दो, कुशादा कर दो, अल्लाह तुम्हारे लिए जगह कुशादा फरमाएगा, और जब कहा जाए खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाओ, अल्लाह तुम में से ईमान वालों के और इसके दर्जात बुलंद फरमाता है जिन्हें इल्म दिया गया है, और अल्लाह तुम्हारे कामों से खूब खबरदार है। ए ईमान वालों, जब तुम रसूल से तन्हाई में कोई बात अर्ज करना चाहो तो अपनी अर्ज से पहले कुछ सदका दे लो, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है और ज्यादा पाकीज़ा है, फिर अगर तुम इस पर कुदरत ना पाओ तो बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब ज्यादा लोग ईमान लेने लेके आ गए थे तो बार बार उनको डिस्टर्ब करते थे, तो क्या अल्लाह ताला ने हद लगा दी कि सदका दो तो फिर बात करो, क्यों, क्योंकि इतनी बातों का जवाब देते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थक जाते, हद क्यों लगाई की थी कि बेजा सवाल ना करें, बेजा बातें ना करें, उनको तकलीफ ना दें। सोचे जरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कितना प्रेशर था ये, लेकिन जब ये हद लगी तो लोगों ने बात करना छोड़ दी, तो आगे उसकी हद को फिर खत्म भी कर दिया गया। ये सिर्फ इसलिए किया गया था ताकि लोग जरा तरीके से बात करें। क्या तुम इस बात से डर गए,
फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, सदका लगा दिया, लोगों ने बात पूछना छोड़ दी कि भाई अब तो सदका देना पड़ेगा। क्या तुम इस बात से डर गए कि तुम अपनी अर्ज से पहले कुछ सदका दो, फिर जब तुमने ये ना किया तो अल्लाह ने अपनी मेहरबानी से तुम पर रुजू फरमाया, तो तुम नमाज कायम रखो और जकात दो और अल्लाह के रसूल के फरमा बरदार रहो, और अल्लाह तुम्हारे कामों की खूब खबर रखने वाला है। जैसे ही लोगों डर गए, लोग डर जाते थे ना, सहाबी डर जाते थे, वो कहते थे हो सकता है शायद हमी से कोई बात ऐसी होगी कि आयत नाजिल हो गई, तो सदका नहीं देते थे। और फिर बहुत ऐसे हो गए कि लोग पूछने ही नहीं आते थे, डरे हुए थे, तो फिर अल्लाह ताला ने ये हद हटा दी। अल्लाह ताला से हम क्या छुपा सकते हैं, वो तो दिलों की बातें जानता है। एक बात से इरिटेशन हुई, आयत नाजिल होगी, दूसरे में इरिटेशन अल्लाह ताला ने खत्म कर दी। क्या तुमने इन लोगों को ना देखा जिन्होंने इन लोगों को दोस्त बना लिया जिन पर अल्लाह ने गजब फरमाया, वो ना तुम में से हैं और ना इनमें से। तवा चला हंस की चाल अपनी चाल भी भूल गया, ये आजकल के मुसलमानों की डेफिनेशन 100% है। ना हम मुसलमान रहे ना हम काफिर हुए, बल्कि मुनाफिक होकर बैठ गए हैं। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, जब तुम उनकी रविश पे चलोगे तो ना तुम उन जैसे रहोगे और ना अपने जैसे, तुम में से वो ना तुम में से हैं और ना ही इनमें से। वो उधर भी एक्सेप्टेड नहीं होते, क्या कहते हैं, थर्ड वर्ल्ड सिटीजन नहीं है, और मुसलमानों से तो उन्होंने खुद ही अपने आप को काट लिया होता है। वो जानबूझकर झूठी बात पर कसम खाते हैं, अल्लाह ने इनके लिए सख्त अजाब तैयार कर रखा है, बेशक वो बहुत ही बुरे काम करते हैं। उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना लिया है, यानी झूठी कस्में क्यों खाते हैं, ढाल बना लिया, टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स। उन्होंने अल्लाह की राह से रोका तो इसके लिए तो उन्होंने अल्लाह की राह से रोका तो इनके लिए रुसवा कर देने वाला अजाब है। इनके माल और इनकी औलाद अल्लाह के सामने इन्हें हरगिज कुछ काम ना देंगे, ना मेरा माल काम आएगा जिसके लिए मैं अल्लाह की याद से गाफिल हो गई, उसकी इबादत से गाफिल हो गई, मैंने नमाजें छोड़ दी, मैंने कहा अच्छा भाई रात को सारी कजा इकट्ठी पढ़ लूंगी, और ना मेरी औलाद मेरे काम आएगी जिसके लिए मैंने हराम हलाल की तमीज को मिटा दिया। अल्लाह ताला बार बार कह रहे हैं दोनों चीजें हैं, ये आजमाइश है मर्द के लिए, माल आजमाइश है, मर्द को माल का शौक होता है, औरत के लिए औलाद आजमाइश है, औरत तड़प के रह जाती है। अल्लाह ताला दोनों को वार्न कर रहे हैं, ना माल काम आएगा ना औलाद काम, ना इनके माल और इनकी औलाद अल्लाह के सामने इन्हें हरगिज कुछ काम ना देंगे, वो दोजखी हैं, वो इसमें हमेशा रहेंगे। जिस दिन अल्लाह इन सबको उठाएगा तो इसके हजूर भी ऐसे ही कस्में खाएंगे जैसे तुम्हारे सामने खा रहे हैं, और वो समझते हैं कि वो किसी चीज पर हैं, खबरदार बेशक वही झूठे हैं। इन पर शैतान गालिब आ गया तो इसने इन्हें अल्लाह की याद भुला दी, वो शैतान का गिरोह है, सुन लो बेशक शैतान का गिरोह ही खसारा पाने वाला है। बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करते हैं वो सबसे ज्यादा जलीलों में से हैं। अल्लाह लिख चुका है कि जरूरी जरूर मैं गालिब आऊंगा, और मेरे रसूल बेशक अल्लाह कुव्वत वाला सब पर गालिब है। तुम ऐसे लोगों को नहीं पाओगे जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हों कि वो इन लोगों से दोस्ती करें जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से मुखालफत की। यानी जो हकीकी तौर पे अल्लाह पे ईमान रखता है, आखिरत के दिन पे यकीन रखता है, वो अल्लाह ताला कह रहे हैं वैसे लोगों से दोस्ती नहीं करेगा। और क्यों नहीं करेगा, ताकि वो अपने दीन को बचाए रखे। अगर हम उनसे दोस्ती करेंगे तो हम पे इतना इफेक्ट होना शुरू हो जाता है कि हमें बुराई बुराई नहीं लगेगी, तो हमने उनको दोस्त नहीं बनाना जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से मुखालफत की, अगरचे वो इनके बाप या इनके बेटे या इनके भाई या इनके खानदान वाले हों। अल्लाह अकबर, अगर मेरा बाप दीन पे नहीं है तो मैं उससे दोस्ती नहीं रखूंगी, लेकिन बदतमीजी करूंगी नहीं। अगर मेरा भाई नहीं है तो मैं उससे दोस्ती नहीं रखूंगी। कितने करीबी रिश्ते अल्लाह ने बता दिए, और ये आयत में कह के अल्लाह ने हमें बता दिया, कोई प्यारा भी अगर इस पे नहीं है, ईमान पे नहीं है, रविश पे नहीं है, आपने उनसे दोस्ती नहीं रखनी, आपने उनकी खैर खबर रखनी है, आपने उनसे अच्छे तरीके से बात करनी है, लेकिन दोस्ती नहीं रखनी। दोस्त कौन होता है, जो दिल के करीब होता है, जिससे के साथ आप राज डिस्कस करते हैं, तो वो आपके दोस्त नहीं हो सकते। ये वो लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान नक्श फरमा दिया और अपने अपनी तरफ की रूह से इनकी मदद की, और मैंने उन बागों में दाखिल फरमाएगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं, इनमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह इनसे राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हुए, ये अल्लाह की जमात है, सुन लो अल्लाह की जमात ही कामयाब है। सहाबा कराम के बारे में ये आयतें नाजिल हुई कि इन्होंने इतने काम किए, इन्होंने इतनी चीजें की, तो अल्लाह इनसे क्या हो गया, राजी हो गया, और वो क्या हो गया, अल्लाह से राजी। या अल्लाह तू हम सबसे भी राजी हो जाना, हमें अमल करने वाला ईमान, हमारे अमल करने वाला मुसलमान बनाना, और हमें बेहतरीन ईमान देना। आगे है सूरह हश्र, ये भी बहुत खूबसूरत सूरत है। हश्र में गजवाए बनू नुजैर की बात की गई है,
और क़यामत के दिन का नक्शा खींचा गया है। बनू नज़ीर के अंजाम की बारे में बताया गया है, कानून जंग का कायदा बताया गया है और इसके इसी के जंग के इर्द गिर्द ये जो सूरत है ये रिवॉल्व करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहमत वाला है। अल्लाह की पाकी बयान की हर इस चीज ने जो आसमान में है और जो जमीन में है। शुरू ही सूरत का इतना स्ट्रॉन्ग है कि हर वो चीज जो आसमान में है और जमीन में है किसकी पाकी बयान करिए, अल्लाह ताला हमें फौरन सोचने पर मजबूर कर देता। सब कुछ तो बयान कर रहा है तो क्या तुम मेरी पाकी बयान कर रहे हो? अल्लाह की पाकी बयान की हर इस चीज ने जो आसमान में है और जो जमीन में है, और वही बहुत इज्जत वाला बड़ा हिकमत वाला है। वही है जिसने इन काफिर किताबियों को इनके घरों से इनके पहले हशर के वक्त निकाला। तुम्हें गुमान ना था कि वो निकलेंगे और वो ये समझते थे कि इनके किले इन्हें अल्लाह से बचा लेंगे। तो अल्लाह का हुक्म इनके पास वहां से आया जहां से उन्हें गुमान भी ना था, और इनके और इसने इनके दिलों में रोब डाल दिया। वो अपने घरों को अपने हाथों से और मुसलमानों के हाथों से वीरान करते हैं। तो ए आंखों वालों, इबरत हासिल करो। यहाँ बयान किए गए वाक्य का पस मंजर ये है कि बनू नजीर के यहूदियों का हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौईदा था कि ना वो आपके साथ होकर किसी से लड़ेंगे और ना आपसे जंग करेंगे। जंगे ओहद में मुसलमानों के नुकसानात देखकर उन्होंने वो मुआहिदा तोड़ दिया और हजूर पाक सल्लल्लाहु वसल्लम के खिलाफ कुफारे मक्का से मुआहिदा किया। इसका इल्म हुआ तो हजूर पाक सल्लल्लाहु वसल्लम ने अपने लश्कर के साथ बनू नजीर का मुहासरा कर लिया। आखिरकार इन्हें आप सल्लल्लाहु वसल्लम के हुक्म से जिला वतन होना पड़ा और वो शाम, इरहा और खैबर की तरफ चले गए। बनू नजीर किसका शिकार हो गए? जिला वतनी का। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना मौईदा तोड़ दिया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और अगर ये बात ना होती कि अल्लाह ने इन पर घरों से उजड़ना लिख दिया था तो जरूर वो दुनिया में इन्हें अजाब दे देता और इनके लिए आखिरत में आग का अजाब है। किसकी बात की जा रही है? बनू नजीर की। ये सजा इसलिए है कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत की, और जो अल्लाह की मुखालफत करे तो बेशक अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। अल्लाह के और अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौईदे की खिलाफ वर्जी की थी, जिला वतन कर दिए गए थे। आज हम कितने अहकामात को किस तरह तोड़ देते हैं, छुटला देते हैं। अगर एक मुय्यन मुद्दत, एक कयामत का वादा ना हो चुका होता ना तो आज हमारा बहुत बुरा हाल होता। तो अपने मौईदे जो अल्लाह से हमने किए हैं ना, वादे किए हैं, उनको पूरा करने की पूरी कोशिश कीजिए। ए मुसलमानों, तुमने जो दरख्त काटे या इनकी जड़ों पर कायम छोड़ दिए तो ये सब अल्लाह की इजाजत था, और इसलिए ताकि अल्लाह नाफरमानों को रुसवा कर दे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू नजीर के दरख्त काट डालने और उन्हें जला देने का हुक्म फरमाया। क्यों? क्योंकि मुआसरा करना था। वो दरख्त बीच में थे, अगर वो दरख्त ना काटे जाते तो उनपे अटैक नहीं किया जा सकता था, जा ही नहीं सकते थे तीर। तो उन्होंने कहा कि ये दरख्त काट दें। इस पर यहूदियों ने एतराज करते हुए इसे फसाद फिल अर्द करार दिया, और मुसलमानों ने अपने इज्तिहाद से या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत से कुछ दरख्त काट दिए और कुछ को बाकी छोड़ दिया। इस मौके पर इनकी ताकीद में ये आयात नाजिल हुई और फरमा दिया गया कि मुसलमानों, तुमने जो दरख्त काटे और जो छोड़ दिए हैं ये सब अल्लाह ताला की इजाजत से है और इसकी रजा के मुवाफिक है, और ये इजाजत देना फितना परवाज यहूदियों के लिए सजा है। होता था जो माल मिलता था ना जंग से, वो जो अमीर लोग होते थे वही आपस में सर्कुलेट करते रहते थे, लेकिन माले फे की तकसीम जो थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई गई कि कैसे तकसीम होगा, और रसूल जो कुछ तुम्हें अता फरमाए वो ले लो, और जिसे तुम्हें मना फरमाए तो तुम बाज रहो, और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है। इन फकीर महाजरों के लिए जो अपने घरों और अपने मालों से निकाले गए इस हाल में कि अल्लाह की तरफ से फजल और रजा चाहते हैं और अल्लाह और उसके रसूल की मदद करते हैं, वही लोग सच्चे हैं, और वो जिन्होंने इन महाजरों से पहले इस शहर को और ईमान को ठिकाना बना लिया, वो अपनी तरफ हिजरत करने वालों से मोहब्बत करते हैं और वो अपने दिलों में इसके मुतालिक कोई हसद नहीं पाते जो इन्होंने इनको दिया गया, और वो अपनी जानों पर तरजीह देते हैं अगरचे इन्हें खुद हाजत हो। पड़ता जो जो नफ्स की लालच से बचा लिया गया तो वही लोग कामयाब हैं, और इनके बाद आने वाले अर्ज करते हैं। बड़ी खूबसूरत दुआ है, इसको ब्रैकेट्स में भी आप कर सकते हैं और बाद में आप याद भी कर सकते हैं। इन
इनके बाद आने वाले अर्ज किया करते हैं, ए हमारे रब, हमें और हमारे इन भाइयों को बख्श दे जो हमसे पहले ईमान लाए, और हमारे दिल में ईमान वालों के लिए कोई कीना ना रख। ये दुआ किया करें, या अल्लाह मेरे इतने प्यारे रिश्ते हैं, मेरे दिल में कीना ना रख, क्योंकि फैमिलीज बिखर जाती हैं, इधर उधर हो जाती हैं, मेरे और हमारे दिल में ईमान वालों के लिए कोई कीना ना रख। ए हमारे रब, बेशक तू निहायत मेहरबान बहुत रहमत वाला है। क्या तुमने मुनाफिकों को ना देखा कि अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते हैं कि कसम है अगर तुम निकाले गए तो जरूर हम तुम्हारे साथ निकलेंगे और हरगिज तुम्हारे बारे में किसी का कहना ना मानेंगे, और अगर तुमसे लड़ाई की गई तो हम जरूर तुम्हारी मदद करेंगे, और अल्लाह गवाही देता है कि यकीनन वो जरूर झूठे हैं। कसम है इस अगर वो निकाले गए तो ये इनके साथ ना निकलेंगे, और कसम है कि अगर उनसे लड़ाई की गई तो इनकी मदद ना करेंगे, और कसम है अगर ये इनकी मदद करेंगे तो जरूर पीठ फेर कर भागेंगे, फिर इनकी मदद ना की जाएगी। बस दिलों में अल्लाह से ज्यादा तुम्हारा डर है, ये इसलिए कि वो ना समझ लोग हैं। ये सब मिलकर भी तुमसे ना लड़ेंगे मगर किला बंद शहरों में या दीवारों के पीछे से। इनके आपस में लड़ाइयां बहुत सख्त हैं, तुम इन्हें इकट्ठा समझते हो हालांकि इनके दिल अलग अलग हैं। ये इसलिए कि वो बेअकल लोग हैं। इनकी मिसाल इन लोगों की मिसाल जैसी है जो अभी करीब जमाने में इससे पहले हुए हैं। उन्होंने अपने काम का वबाल चखा और इनके लिए दर्दनाक अजाब है। जैसे शैतान की मिसाल जब इसने आदमी से कहा कुफर कर, क्या हमें कहता है वो हमसे करवा, पहली बात शैतान हमसे बुराई करा सकता है नहीं, वो सिर्फ बसबसा डालता है। और जो हम कहते हैं शैतान ने मुझसे गलती करा दी है, शैतान ने नहीं कराई, हमारे नफ्स ने हमसे गलती करा दी है। जैसे शैतान की मिसाल जब इसने आदमी से कहा कुफर कर, फिर जब इसने कुफर कर लिया तो कहा बेशक मैं तुझसे बेजार हूँ, बेशक मैं इस अल्लाह से डरता हूँ जो सारे जहानों का रब है। वही वक्त याद करें, शैतान एग्जैक्टली ये कहेगा, हमसे गुनाह करवा लेगा, बाद में कहेगा मैं तुम्हें नहीं जानता कि तुम कौन हो। जैसे शैतान की मिसाल जब इसने आदमी से कहा कुफर कर, फिर जब इसने कुफर कर लिया तो बेशक वो तुझसे बेजार हो, बेशक कुफर कर लिया तो कहा बेशक मैं तुझसे बेजार हूँ, बेशक मैं इस अल्लाह से डरता हूँ जो सारे जहानों का रब है, तो इन दोनों का अंजाम ये हुआ कि वो दोनों आग में होंगे, हमेशा इसमें रहेंगे, और जालिमों की यही सजा है। ए ईमान वालों, ये जो अगली आयत है इसमें दो दफा इत्तकुल्लाह का लफ्ज आया है, और मैं एक आपको बात बताऊं, इस दफा मैंने तदब्बुर किया और गौर व फिक्र कर रही थी, एक चीज मैं कहती हूँ ना, थोड़ी चीजें जिंदगी में रखें, एक लफ्ज दो लफ्ज है, इत्ता कुल्ला अल्लाह का तकवा इख्तियार कर, हर मामले, मियां बीवी के मामले में, बच्चों के मामले में, रिश्तेदारों के मामले में, दोस्तों के मामले में, बिजनेस के मामले में, हर चीज में अल्लाह से डर जाओ तो सब चीजें प्रॉपर ट्रैक पे आती हैं। ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और हर जान देखे कि इसने कल के लिए आगे क्या भेजा है। ये मत देखे दूसरे ने क्या किया है, क्या देखे कि इसने कल के लिए आगे क्या भेजा है, और अल्लाह से डरो क्योंकि आगे कब भेजेंगे, जब हम अल्लाह से डरेंगे, एम्फसाइज किया गया है। और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह तुम्हारे अमाल से खूब खबरदार है, और इन लोगों की तरह ना बनो जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने इन्हें इनकी जाने भुला दी, वही नाफरमान है। दोजख वाले और जन्नत वाले बराबर नहीं, जन्नत वाले ही कामयाब हैं। अगर हम ये कुरान किसी पहाड़ पर उतारते तो जरूर तुम उसे झुका हुआ पाते। ये कुरान कोई ऐसी चीज नहीं है, ये आम किताब नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है। इसको पढ़ना, इसको समझना बहुत मुश्किल है। अगर हम ये कुरान किसी पहाड़ पर उतारते तो जरूर तुम इसे झुका हुआ अल्लाह के खौफ से पाश पाश देखते। हर चीज अल्लाह का खौफ रखती है, लेकिन इंसान निडर बन के फिरता रहता है। हम ये मिसालें लोगों के लिए बयान फरमाते हैं ताकि वो सोचें। क्यों बयान फरमाते हैं? ताकि आप सो जाएं? नहीं, इसलिए ताकि आप सोचें, आपका माइंड वर्क करे। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, हर गैब और हाजिर का जानने वाला, वही निहायत मेहरबान बहुत रहमत वाला है। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, बादशाह निहायत पाक सलामती देने वाला, अमन बख्शने वाला, हिफाजत फरमाने वाला, बहुत इज्जत वाला, बेहद अजमत वाला, अपनी बड़ाई बयान फरमाने वाला। अल्लाह इन मुशरिकों के शिर्क से पाक है। वही अल्लाह है कौन पैदा करने वाला, हर एक को सूरत देने वाला, सब अच्छे नाम इसी के हैं, आसमानों और जमीन में मौजूद हर चीज इसी की पाकी बयान करती है, और वही बहुत इज्जत वाला, बड़ी अजमत वाला है। बेशक
सूरह हशर की जो आखिरी ये तीन आयात हैं, इससे पहले एक दुआ है, औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम। ये तीन दफा दुआ पढ़ के अगर ये तीन आयात को पढ़ेंगे सुबह, तो कहते हैं 70,000 फरिश्ते आपके लिए दुआ करेंगे, और यही अमल अगर शाम को करेंगे तो रात से लेकर सुबह तक आपके लिए दुआ करेंगे। इसको अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं, क्योंकि ये अमल बहुत छोटा सा है लेकिन इसकी फजीलत बहुत बड़ी है। आगे हम देखते हैं सूरह मुमतहना। मुमतहना कौन सी सूरत है? इम्तिहान लेने वाली, इम्तिहान को कहते हैं। आइए आगाज करते हैं अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आप लोगों को अल्लाह ताला मुखातिब कर रहा है, ए ईमान वालों, मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ। तुम इन्हें दोस्ती की वजह से खबरें पहुंचाते हो, हालांकि हकीकतन वो इस हक के मुनकर है जो तुम्हारे पास आया। वो रसूल को और तुम्हें इस बिना पर निकालते हैं कि तुम अपने रब अल्लाह पर ईमान लाए। हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह ताला अन्हो जो थे, वो एक सहाबी थे। उनको मक्का मुकरमा में मुकय्यम अपने खानदान से मुतलिक अंदेशा था कि कुफारे मक्का उन्हें सताएंगे, इसलिए उन्होंने खत लिखकर कुफारे मक्का को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनके खिलाफ जंगी तैयारी से मुतलिक खबर भेजी थी, ताकि वो इस एहसान के बदले इनके अहले खाना पर जुल्मो सितम से बाज रहे। क्यों खत लिखा था? ताकि जो उनके घर वाले उधर मक्का में थे उन पे जुल्म व सितम ना किया जाए। अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर दे दी और बनू हाशिम की बांदी सारा से वो खत बरामद भी कर लिया गया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजाहत तलब करने पर हजरत हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना उजर पेश किया, जिसे बारगाह रिसालत में कबूल कर लिया गया। इस वाक़े के मुतल्लिक ये आयत उतरी थी। उनका मकसद ये नहीं था कि मुखबरी करते हैं। बेसिकली कई दफा आप थोड़े से घबरा जाते हैं, आपको समझ नहीं आती। उनका मकसद था अपने घर वालों को बचाना, लेकिन उन्होंने हमें क्या ऐसा अमल करना है? नहीं, लेकिन उन्होंने जब तोबा की तो अल्लाह ताला ने उनकी तोबा कबूल भी कर ली। अगर तुम मेरी राह में जहाद करने और मेरी रजा तलब करने के लिए थे तो इनसे दोस्ती ना करो। तुम इनकी तरफ मोहब्बत का खुफिया पैगाम भेजते हो और मैं हर इस चीज को खूब जानता हूँ जिसे तुमने छुपाया और जिसे तुमने जाहिर किया, और तुम में से जो दोस्ती करे तो बेशक वो सीधी राह पर बह गया। अगर वो तुम्हें पा ले तो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन होंगे और तुम्हारी तरफ अपने हाथ और अपनी जबानें बुराई के साथ दराज करेंगे, और वो चाहते हैं कि किसी तरह तुम काफिर हो जाओ। तुम्हारे रिश्ते और तुम्हारी औलाद कयामत के दिन हरगिज तुम्हें नफा ना देंगे। बार बार अल्लाह ताला कह रहा है, और अभी क्या बताया जा रहा है? रिश्ते। इब्राहिम और इसके साथियों में तुम्हारे लिए बेहतरीन पैरवी है। पहले उनके बारे में बताया गया, फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एग्जाम्पल देखे हमें बताया गया कि उनकी पैरवी करोगे तो वो बेहतरीन एग्जाम्पल है। जब इन्होंने अपनी कौम से कहा, बेशक हम तुमसे और इससे बेजार हैं जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूछते हो, हमने तुम्हारा इनकार किया और हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए दुश्मनी और अदावत जाहिर हो गई, हत्ता कि तुम एक अल्लाह पर ईमान ले आओ। मगर इब्राहिम का अपने उर्फी बाप से ये कहना पैरवी के काबिल नहीं कि मैं जरूर तेरे लिए मगफरत की दुआ मांगूंगा और मैं अल्लाह के सामने तेरे लिए किसी नफे का मालिक नहीं हूँ। यहाँ पे मना कर दिया गया कि मुशरिक बाप हो, माँ हो, कोई भी अपना हो, उसके लिए दुआ मगफरत करनी है? नहीं, जब तक वो जिंदा है जरूर उनकी हिदायत के लिए दुआ करें, लेकिन अगर वो खुदा ना खासा हालत कुफर में चले जाते हैं, आप उसके लिए मगफरत की दुआ नहीं कर सकते। आगे बहुत खूबसूरत दुआ है, ए हमारे रब, हमने तुझी पर भरोसा किया और तेरी ही तरफ रुजू लाए और तेरी ही तरफ फिरना है। ये बात याद रख ली जाए ना तो इंसान सीधा रहे। ए हमारे रब, हमने तुझी पर भरोसा किया और तेरी ही तरफ रुजू लाए और तेरी ही तरफ फिरना है। ए हमारे रब, हमें काफिरों के लिए आजमाइश ना बना और हमें बख्श दे। ए हमारे रब, बेशक तू ही बहुत इज्जत वाला बड़ी हिकमत वाला है। ए मुसलमानों, बेशक जरूर तुम्हारे लिए इनमें अच्छी पैरवी थी, इसके लिए जो अल्लाह और आखिरत के दिन की उम्मीद रखता है और जो मुंह फेरे, तो बेशक अल्लाह ही बेनियाज हर हम्द के लायक है। करीब है कि अल्लाह तुम्हारे इन लोगों के दरमियान मोहब्बत पैदा फरमा दे जो इनमें तुम्हारे दुश्मन है, और अल्लाह बहुत कुदरत वाला और बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाह तुम्हें इन लोगों से एहसान करने और इंसाफ का बर्ताव करने से मना नहीं करता। अल्लाह एहसान करने और अच्छा बर्ताव करने से मना नहीं करता जिन्होंने तुमसे दीन में लड़ाई की, यानी कि दीन में आपके खिलाफ हैं, आपके साथ नहीं खड़े,
आज तो मुसलमान मुसलमान के साथ भी नहीं करा, फिरका में इतने बढ़ गया है, तो क्या करना है, लड़ाई करनी है, बुरा भला कहना है। अल्लाह ताला ने तरीका सिखा दिया, अल्लाह तुम्हें इन लोगों के साथ एहसान करने, एहसान क्या होता है, अच्छाई से बढ़ के एक लेवल, अल्लाह कह रहा है एहसान करने से भी मना नहीं करता, तो बुराई तो बहुत दूर की बात है, अल्लाह तुम्हें इन लोगों से एहसान करने और इंसाफ का बर्ताव करने से मना नहीं करता जिन्होंने तुमसे दीन में लड़ाई नहीं की और ना तुम्हारे घरों से निकाला, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों से मोहब्बत फरमाता है ना करता है। अब किन से अल्लाह ताला ने बिल्कुल प्रोहिबिटेड कर दिया है, जो तुमसे दीन में लड़े और उन्होंने तुम्हें तुम्हारे घरों से निकाला और तुम्हारे निकालने पे तुम्हारे मुखालिफिन की मदद की, और जो इनसे दोस्ती करे तो वो ही जालिम है। जंग किससे करनी है, जो आपसे जंग करना चाहे, जो नहीं कर रहा आपने उसको प्रोवोक भी नहीं करना और उसको मारना भी नहीं है। ए ईमान वालों, जब तुम्हारे पास मुसलमान औरतें, अब आगे जो है ना महाजिर औरतें जब आती थी, जब देखिए इस्लाम स्प्रेड हो रहा है, तो कहा कि अब तो ये निकाह नहीं रह सकते, तो कैसे एक सोसाइटी को यूनिफॉर्मिटी देनी है, कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है, ये अगले पूरे 11 नंबर आयत तक ना आपको मिलेगा इसका तरीका। ए ईमान वालों, जब तुम्हारे पास मुसलमान औरतें कुफ्रस्तान से अपने घर छोड़कर आए तो इनका इम्तिहान करो, अल्लाह इनके ईमान का हाल बेहतर जानता है। फिर अगर वो तुम्हारे ईमान वालियां तुम्हें ईमान वालियां मालूम हो तो इन्हें काफिरों की तरफ वापस ना लौटाओ, ना ये कि इन काफिरों के लिए हलाल है और ना वो काफिर इनके लिए हलाल है, और इनके काफिर शोहरों को वो हक मेहर दे दो जो इन्होंने खर्च किया हो, यानी हक मेहर जो उनको दिया था वो दे के उनकी जान छुड़वा दो, और तुम पर कुछ गुनाह नहीं कि इनसे निकाह कर लो, यानी जब तुमने उनको हक मेहर दे के छुड़वा लिया तो अब तुम उनसे निकाह कर सकते हो, और जब इनके हक इनके मेहर इन्हें दो और काफिर औरतों के निकाह पर ना जमे रहो। अगर तुम्हारी शादी किसी ऐसी औरत से हो गई है तो काफिर है जो दीन पे नहीं आ रही, तो तुमने भी उससे निकाह आगे कंटिन्यू नहीं करना, और वो मांग लो जो तुमने खर्च किया हो, और काफिर मांग ले जो इन्होंने खर्च किया, ये अल्लाह का हुक्म है, वो तुम्हें फैसला फरमाता है, और अल्लाह बहुत इल्म वाला बड़ा हिकमत वाला है। और अगर तुम मुसलमानों के हाथ से तुम्हारी कुछ औरतें काफिरों की तरफ निकल जाएं, फिर तुम काफिरों को सजा दो, जिनकी बीवियां चली गईं इन्हें माले गनीमत से इतना दे दो जितना इन्होंने खर्च किया, और अल्लाह से डरते रहो जिस पर तुम ईमान रखते हो। इतना प्यारा है मेरा अल्लाह, और कितने प्यारे हैं उसके रूल्स, बिल्कुल ऐसे लगता है हक और बातिल को छांट छांट के लगा कर, कि अगर नहीं थे हक पे, अब बातिल एक हक पे एक बातिल पे दोनों इकट्ठे नहीं रह सकते। और हमें भी आज ये एक तरीका बता दिया, ए नबी जब मुसलमान औरतें तुम्हारे हजूर इस बात पर बैत करने के लिए हाजिर हों कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएंगी और ना चोरी करेंगी और ना बदकारी करेंगी और ना अपनी औलाद को कत्ल करेंगी और ना वो बहतान लाएंगी जिससे अपने हाथों और अपने पाओ के दरमियान में घड़े और किसी नेक बात में तुम्हारी नाफरमानी ना करेंगी, तो इनसे बैत लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया है कि अगर कोई औरत आती है और वो इन तमाम क्राइटेरियाज पे पूरी उतरती है तो आप उनसे बैत ले लें, और अल्लाह से इनकी मगफरत चाहो, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। ए ईमान वालों, इन लोगों से दोस्ती ना करो जिन पर अल्लाह ने गजब किया, बेशक वो आखिरत से ना उम्मीद हो चुके हैं, जैसे काफिर कब्र वालों की दुनिया में लौटने से ना उम्मीद हो चुके हैं, या कब्र वालों में से कुफार सवाब आखिरत से ना उम्मीद हो चुके हैं। कितनी जबरदस्त सूरत थी और वाकई ही मुमतहना इसका नाम था, और कितना बड़ा इम्तिहान था उन लोगों के लिए जिनकी बीवियां मुसलमान ही थी, या उन बीवियों के लिए जिनके शोहर मुसलमान नहीं थे। देखिए आज हम कितने घबराते हैं ना दीन के रास्ते में काम करने से, इम्तिहान देने से। इम्तिहान तो पहले लोगों ने भी दिया और हमें भी देने पड़ेंगे। आगे सूरत है सूरह सफ, ये भी बहुत प्यारी सूरत है। कलबा दीन जो है वो आएगा, जहाद की दावत दी गई है, और बनी इसराइल की तारीख की भी कुछ वाकयात हैं इसमें। आगाज करते हैं, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। अल्लाह की पाकी बयान की हर इस चीज ने जो आसमान में और जो जमीन में है, और वही बहुत इज्जत वाला बड़ी हिकमत वाला है। ए ईमान वालों, वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं। हम ईमान वाले बनते हैं ना, अल्लाह ताला ने शुरू में पकड़ लिया। ए ईमान वालों, वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं। जैसे हमें क्या पता चलता है कि अगर हम कोई बात कह रहे हैं तो पहले अपने अंदर वो चीज लेकर आनी है। ए ईमान वालों, वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं। अल्लाह के नजदीक ये बड़ी सख्त नापसंदीदा बात है कि तुम वो कहो जो ना करो। तो हमने क्या करना है, जो हम कह रहे हैं। देखिए अगर आपका कॉल और फेल
इक्विवेलेंट नहीं है तो लोग आपको अच्छा नहीं जानेंगे, लोग आपकी बातों का यकीन नहीं करेंगे। और ईमान वाला क्या होता है, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ दीन, वो रिप्रेजेंट कर रहा है, उसका कॉल उसका फेल लोग जज कर रहे होते हैं, अच्छा ये खुद क्या करती है और ये हमें तो ये बातें कह रही है, और कभी कोई बात में असर ही नहीं होगा किसी की, सारे हक बयान कर रहे होते हैं, बाद में असर ही अल्लाह ताला नहीं डालता जब आपका कॉल और फेल में तजाद है। ईमान वाला क्या कहेगा, वही बात कहेगा जो करेगा, और जो ऐसा नहीं करते अल्लाह ताला कह रहे हैं मैं सख्त नापसंद करता हूँ। बेशक अल्लाह इन लोगों से मोहब्बत फरमाता है जो इसकी राह में इस तरह सफे बांध कर लड़ते हैं गोया वो सीसा पलाई हुई दीवार है। और याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से फरमाया ए मेरी कौम मुझे क्यों सताते हो, हालांकि तुम जानते हो कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, फिर जब वो टेढ़े हुए तो अल्लाह ने इनके दिल टेढ़े कर दिए, और अल्लाह नाफरमान लोगों की हिदायत नहीं करता। और याद करो जब ईसा बिन मरियम ने फरमाया ए बनी इसराइल मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, अपने से पहले किताब तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ और इस अजीम रसूल की बिशारत देने वाला हूँ तो मेरे बाद तशरीफ लाएंगे, इनका नाम अहमद है, फिर जब वो इनके पास रोशन निशानियां लेकर तशरीफ लाए तो उन्होंने कहा ये खुला जादू है। क्या पहले से पता था अहले किताब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले थे? जी उनकी किताबों में ये जिक्र किया गया था, और इससे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधे हालांकि इसे इस्लाम की तरफ बुलाया जाता हो, और अल्लाह जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता, वो चाहते हैं कि अल्लाह का नूर अपने मुंह से बुझा दें, और अल्लाह अपने नूर को मुकम्मल करने वाला है अगरचे काफिरों को नापसंद हो, वही है जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चे दीन की तरफ साथ भेजा ताकि इसे सब दीनों पर गालिब कर दे अगरचे मुशरिकों को नापसंद हो। ए ईमान वालों, अल्लाह को मुखातिब कर रहे हैं, अलर्ट हो जाओ ए ईमान वालों, क्या मैं ऐसी तिजारत पर तुम्हारी रहनुमाई करूं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले? आपको चाहिए ऐसी तिजारत जो आपको दर्दनाक अजाब से बचा ले? तो अटेंटिव होकर अगली आप आयत देखें, तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो, क्या करेंगे, क्या तिजारत करेंगे, अल्लाह और रसूल पर ईमान रखो और अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों के साथ जहाद करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। या अल्लाह हम सबके गुनाह बख्श दे, आमीन। वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें इन बागों में दाखिल फरमाएगा जिनके नीचे नहरें रवा हैं, और पाकीज़ा रिहाइश गाहों में जो हमेशा रहने के बागों में है, यही बड़ी कामयाबी है। और एक दूसरी नेमत तुम्हें देगा जिसे तुम पसंद करते हो, और वो अल्लाह की मदद और जल्द आने वाली फतह है। अरे मुसलमानों, और ए हबीब मुसलमानों को खुशखबरी सुना दो, ए ईमान वालों अल्लाह के दीन के मददगार बन जाओ, जैसे ईसा बिन मरियम ने हवारियों से फरमाया था कौन है जो अल्लाह की तरफ होकर मेरे मददगार हों, हवारियों ने कहा था हम अल्लाह के दीन के मददगार हैं, तो बनी इसराइल से एक ग्रोह ईमान लाया और एक ग्रोह ने कुफर किया, तो हमने ईमान वालों को इनके दुश्मनों पर मदद दी तो वो गालिब हो गए। आगे बहुत प्यारी सूरत है सूरह जुम्मा, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है, जो कुछ आसमान में है जो कुछ जमीन में है सब इस अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, जो बादशाह निहायत पाकी वाला बहुत इज्जत वाला बड़ा हिकमत वाला है, वही है जिसने अनपढ़ों में इन्हीं में से एक रसूल भेजा जो इनके सामने अल्लाह की आयतें तिलावत फरमाता है और इन्हें पाक करता है और इन्हें किताब और हिकमत का इल्म अता फरमाता है। ये किताब हमें हिकमत भी सिखाती है, इसमें बहुत सी क्वालिटीज हैं, और बेशक वो इससे पहले जरूर खुली गुमराही में थे और इनके बाद वाले दूसरे लोगों को भी ये रसूल पाक करते और इल्म देते हैं जो इन मौजूद लोगों में से इन्हीं अभी नहीं मिले, और वो ही बहुत इज्जत वाला बड़ी हिकमत वाला है। ये अल्लाह का फजल है जो वो इसे जिसे चाहे दे, और अल्लाह बहुत बड़े फजल वाला है। इल्म वाला अल्लाह किसी को इल्म देता है तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, उस अल्लाह का फजल मांगा करें। जिस पर तौरात का बोझ रखा गया फिर उन्होंने इसका बोझ ना उठाया, इन लोगों की मिसाल गधे की मिसाल जैसी है जो किताबें उठाए हुए हों, इन लोगों की क्या ही बुरी मिसाल है जिन्होंने अल्लाह की आयतों को झुठलाया, और अल्लाह जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। आलिम दीन के बारे में सख्त आयत है कि बेशक उन्होंने बहुत मदरसों से पढ़ा होता है या बहुत जगह से पढ़ा होता है, तमाम वो लोग जो बहुत एजुकेटेड होते हैं लेकिन उन्हें समझ फिर भी वो बुराई से रुक ही नहीं रहे होते हैं, उन्होंने किताबों का बोझ तो अपने ऊपर लादा हुआ है, मैंने ये भी कोर्स कर लिया, मैंने ये भी कोर्स कर लिया, ये भी कर लिया, लेकिन अमल में कोई बात ही नहीं है, तो अल्लाह ताला उन्हें किन से कंपेयर करे, वो गधे जिसपे बोझ डाल दिया होता है लेकिन उसे समझ कोई भी नहीं होता। हमने अगर इल्म लेना है तो उसको किस में लेकर आना है, अपने अमल में लाजमी लेकर आना है। तुम फरमाओ ए यहूदियों अगर तुम्हें ये गुमान है कि सिर्फ तुम अल्लाह के दोस्त हो दूसरे लोग नहीं तो जरा मरने की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो। ये बात पहले हो चुकी है सूरह बकरा में, अल्लाह ताला ने कहा था अगर तुम्हें इतना लगता है तुम इतनी इतनी फजीलत दी गई है तो ठीक है तुम मर जाओ,
और फिर तुम कहो कि तुम जन्नत में चले जाओगे, वो कभी मौत की तमन्ना नहीं करेंगे उन अमाल के सबब जो उनके हाथ आगे भेज चुके हैं, और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। तुम फरमाओ बेशक वो मौत जिसे तुम भागते हो बस वो जरूर तुम्हें मिलने वाली है, फिर तुम इसकी तरफ फेरे जाओगे जो हर गैब और जाहिर का जानने वाला है, फिर वो तुम्हें तुम्हारे अमाल बता देगा। ए ईमान वालों, अब जुम्मे के दिन हमें क्या करना चाहिए? ए ईमान वालों, जब जुम्मे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए, अजान से पहले नहाए धोए, अच्छे कपड़े पहने, घरों के काम करें, हांडी बनाए, लेकिन जब अजान हो जाए तो फिर क्या करें? ए ईमान वालों, जब जुम्मे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो, ये नहीं कहा चलो या उठो, दौड़ो। कहाँ दौड़ो? फौरन मस्जिद की तरफ दौड़ो, खुतबा सुनो। और औरतें अगर घर में पड़ी हैं, अगर करीब मस्जिद नहीं, आप नहीं जा रहे हैं, आप घर में पड़ी हैं, तो पहले से तैयार होके आप इंतजार करें और फौरन अल्लाह का जिक्र की तरफ दौड़ें। और खरीदो फरोख छोड़ दो, जुम्मे के वक्त खरीदो फरोख नहीं करनी चाहिए, ये अल्लाह ताला ने हमें बता दिया है, छोड़ दो। अगर तुम जानो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। फिर जब नमाज पूरी हो जाए, कितनी ड्यूरेशन, कितनी देर लगती है नमाज में? आधा घंटा, पौना घंटा। अल्लाह ने कहा जब अजान दे दी जाए फौरन मस्जिद की तरफ दौड़ो, खुतबा सुनो, नमाज अदा करो। फिर जब नमाज पूरी हो जाए तो जमीन में फैल जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो, यानी रिज़्क के लिए, रोजी के लिए उसके बाद तुम जा सकते हो। अल्लाह का फजल तलाश करो और अल्लाह को बहुत याद करो इस उम्मीद पर कि तुम कामयाब हो जाओगे। और जब उन्होंने कोई तिजारत या खेल देखा तो इसकी तरफ चल दिए और तुम्हें खड़ा छोड़ गए। तुम फरमाओ जो अल्लाह के पास है वो खेल और तिजारत से बेहतर है, और अल्लाह बेहतरीन रोजी देने वाला है। आगे है सूरह मुनाफिकून, और जैसे नाम से ही जाहिर है किनके बारे में है? मुनाफिकों के बारे में है, उनके औसाफ बयान किए गए हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। जब मुनाफिक तुम्हारे हजूर हाजिर होते हैं तो कहते हैं हम गवाही देते हैं कि बेशक आप यकीनन अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह जानता है कि बेशक तुम यकीनन इस अल्लाह के रसूल हो, और अल्लाह गवाही देता है कि बेशक मुनाफिक जरूर झूठे हैं, और उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना लिया तो उन्होंने अल्लाह के रास्ते से रोका, बेशक वो बहुत ही बुरे काम करने वाले करते हैं। ये इसलिए कि वो जुबान से ईमान लाए फिर दिल से काफिर हो गए, तो इनके दिलों पर मोहर लगा दी गई, तो अब वो समझते नहीं अल्लाह। जुबान से कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, काम कोई ऐसा नहीं करते जो इस्लाम वाला है, तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं? ये मुनाफिक है, और उनके दिलों पर क्या लगा दी मोहर, इनको बुरा बुराई नजर ही नहीं आएगी, और जब तुम इन्हें देखते हो तो इनके जिस्म तुझे अच्छे लगते हैं। अल्लाह ताला एग्जैक्टली हमें जानता है कि जब हम उन्हें देखते हैं, उनकी ड्रेसिंग देखते हैं, उनका उनके एक लुक्स देखते हैं, तो वो अंदर से हमें अच्छे लग रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? जब तुम इन्हें देखते हो तो इनके जिस्म तुझे अच्छे लगते हैं, और अगर वो बात करें तुम इनकी बात गौर से सुनोगे, हकीकतन वो ऐसे हैं जैसे वो दीवार के सहारे खड़ी की हुई लकड़ियां हैं जो हर बुलंद होने वाली आवाज को अपने खिलाफ ही समझ लेते हैं, यानी उनके बारे में कोई भी बात करे तो कहते हैं सारी आवाजें जो है हमारे खिलाफ है, वही दुश्मन है, तो इनसे मोहतात रहो, अल्लाह इन्हें मारे, ये कहाँ ऊंधे जाते हैं। मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी सेहतमंद, खूबरू और खुश बयान आदमी था, और इसके साथी भी तकरीबन ऐसे ही थे। इनकी जिस्मानी हालत देखकर और गुफ्तगू सुनकर लोग ताजुब किया करते थे। यहाँ आयत में इन मुनाफिकों की हकीकत बयान की गई है कि इनके इत्साम देखकर और कलाम सुनकर अगरचे लोग मोतजब होते हैं, लेकिन दर हकीकत ही दीवार के सहारे खड़ी लकड़ियों की तरह हैं, कि जिस तरह ये फलने फूलने की सलाहियत से महरूम और बेजान है, इसी तरह इन मुनाफिकों में ना ईमान की रूह है और ना ही अपना अंजाम सोचने वाले हैं। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक ने ग़ज़वा बनी मुस्तलिक से वापसी के मौके पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखाना और बेहुदा कलमात कहे, और वक्ती तौर पर कसम खाकर मुआखज़े से बच गया। फिर जब इसका झूठ जाहिर हुआ तो इससे कहा गया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर इस्तग़फ़ार की दरख्वास्त कर। ये सुनकर इसने गर्दन फेर ली और कहने लगा तुमने कहा ईमान ला तो मैं ईमान ले आया, तुमने कहा ज़कात दे तो मैंने ज़कात दी, अब यही बाकी रह गया कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करूँ। इस पर अगली आयत नाजिल की गई।
और जब इनसे कहा जाए कि आओ ताकि अल्लाह के रसूल तुम्हारे लिए माफी चाहें, तो वो अपने सर घुमा लेते हैं और तुम जरूर देखोगे कि वो तकब्बुर करते हुए मुंह फेर लेते हैं। इनके हक में बराबर है, तुम इनके लिए इस्तग़फार करो या इनके लिए इस्तग़फार ना करो। अल्लाह हो, पर इतनी बुरी कैटेगरी है मुनाफिकों के बिल्कुल लिए कि क्या कह रहा अल्लाह ताला कि इनके लिए बराबर है, इनके लिए इस्तग़फार करो या इनके लिए इस्तग़फार ना करो, अल्लाह इन्हें हरगिज़ नहीं बख्शेगा, बेशक अल्लाह नाफरमानों को हिदायत नहीं देता। वही है जो कहते हैं कि इन पर खर्च ना करो जो रसूल अल्लाह के पास है, यहाँ तक कि वो इधर उधर हो जाए, हालांकि आसमान और जमीन के खजाने अल्लाह ही की मिल्क है, मगर मुनाफिक समझते नहीं। वो कहते हैं कसम है अगर हम मदीने की तरफ लौट कर गए तो जरूर जो तेरी इज्जत वाला है वो इसमें से नहायत जिल्लत वाले को निकाल देगा, हालांकि इज्जत तो अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमानों के लिए ही है, मगर मुनाफिकों को मालूम नहीं। यानी आपको दुनिया की चीजों से डराते हैं, अगर तुमने दीन फॉलो कर लिया तो तुम ये हो जाओगी, तुम प्रोग्रेस नहीं कर सकोगी, तुम पीछे रह जाओगी, तुम्हारा रिश्ता नहीं होगा, तुम्हारा ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। बेसिकली क्या एक्सप्लेन करें कि आपको डिफरेंट तरीकों से ये डराएंगे कि दुनिया में तुम फ्लरिश नहीं करोगी। ए ईमान वालों, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करे। कोई भी चीज अगर मुझे अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर, ये नमाज नहीं पढ़ने दे रही, अल्लाह के काम को फॉलो नहीं करने दे रही, वो बहुत बड़ा फितना है, मुझे उससे दूर रहना है। और जो ऐसा करे तो वही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। और हमने तुम्हें जो रिस्क दिया है, इस वक्त से पहले पहले कुछ हमारी राह में खर्च कर लो। किस वक्त से पहले? कि तुम मर जाओ, तो तुम जोड़ जोड़ के अंदर तिजोरियों में रखा हुआ है, मरने से पहले मेरी राह में खर्च कर लो। कर लो कि तुम में से किसी को मौत आए तो कहने लगे ए मेरे रब, तू मुझे थोड़ी सी मुद्दत दे तक क्यों तू मुझे थोड़ी सी मुद्दत तक क्यों मोहलत ना दी, ए मेरे रब तूने मुझे थोड़ी सी मुद्दत तक क्यों मोहलत ना दी कि मैं सदका देता और सालहीन में से हो जाता। जब मौत आ रही तब कह रहे हैं सदका देता और सालहीन से, क्योंकि पता है ना अब सात कब्र में कुछ नहीं लेके जाना, और हरगिज अल्लाह किसी जान को मोहलत ना देगा जब इसका मुकर्रा वक्त आ जाए, और अल्लाह तुम्हारे कामों से खूब खबरदार है। अभी हम एक और बहुत प्यारी सूरत का आगाज करेंगे जिसका नाम है सूरत तगाबुन। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहमत वाला है। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में, सब अल्लाह की बयान करते हैं, इसकी बादशाहत है, इसी के लिए सब तारीफ है, और वो हर चीज पर खूब कादिर है। वही है जिसने तुम्हें पैदा किया तो तुम में से कोई काफिर है और तुम में से कोई मुसलमान है। अल्लाह ताला ने इंसान को बेबस और मजबूर नहीं बनाया, बल्कि इसे उम्र के आखिरी हिस्से तक ये इख्तियार दिया है कि वो कुफ्र व ईमान में यूं ही अच्छे बुरे आमाल में से जिसे चाहे इख्तियार करे। लिहाजा अल्लाह ताला ने किसी को काफिर बनाया, किसी को मुसलमान बनाया, और ये इख्तियार दे दिया कि जब हिदायत मिल जाए, जब अल्लाह पे यकीन आ जाए, तो वो हिदायत के रास्ते पे आ जाए। और अल्लाह तुम्हारे काम किया है कि आसमान और जमीन हक के साथ बनाए और तुम्हारी सूरतें बनाई तो तुम्हारी अच्छी सूरतें बनाई। इंसान की सूरत, सबसे पहले अगर आप किसी भी इंसान को देखें तो आपकी नज़र उसकी सूरत पे जाती है, और सूरत बनाने वाला सबसे बेहतरीन खालिक हमारा मालिक अल्लाह सुबहान तआला है। सूरत को बगाड़ना हराम है, लिहाजा नाक कान काटना, चेहरे पर राख डालना, टैटूज बनवाना, किसी भी किस्म की ऐसी चीज़ बनवाना जिससे अल्लाह की कारीगरी में फ़र्क आए, वो हराम है। इसी तरह जब हम बहुत आराम से किसी की सूरत के बारे में कमेंट कर देते हैं, क्रिटिसाइज़ कर देते हैं, इसे भी बहुत परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि सूरत बनाना वाला कौन है? हमारा अल्लाह सुबहान ताला। वो जानता है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और वो जानता है जो तुम छुपाते हो और जो तुम जाहिर करते हो, और अल्लाह दिलों की बात खूब जानता है। क्या तुम्हारे पास तुमसे पहले लोगों की खबर न आई जिन्होंने कुफर किया और अपने काम का बवाल चख लिया, और इनके लिए दर्दनाक अजाब है? ये इसलिए कि इनके पास इनके रोशन रसूल दलीलें लाते तो वो कहते आदमी हमारी रहनुमाई करेंगे। क्या ये आदमी हमारी रहनुमाई करेंगे? हमने इतनी कौमों के किस्से पढ़े हैं, और हर दफ़ा हमें पढ़ा है कि हर कौम कहती थी कि ये तो हम ही में से हैं, क्या ये हमारी रहनुमाई करेंगे, क्या इनको नबूवत के काम के लिए चुना गया है? और आज भी जब कोई अल्लाह की तरफ बुलाता है तो लोग यही कहते हैं, क्या ये आदमी हमारी रहनुमाई करते हैं? साबका कुफार के अंजाम अजाब और इसकी सबब की तरफ इस आयत में इशारा किया गया है कि जब
लोग अल्लाह की तरफ से आए हुए नबियों पैगम्बरों को नहीं मानते तो कैसे उन पर अजाब आता है, और बिल्कुल कैजुअली लेते हैं कि वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आज से पहले हमारे बीच में रहते थे, जो हमारे बीच में पले बड़े, क्या ये हमारी रहनुमाई करेंगे? तो उन्होंने कुफर किया और मुंह फेर लिया, और अल्लाह ने बेपरवाही फरमाई, और अल्लाह बेपरवाह हर हम्द के लायक है। बेशक काफिरों ने गुमान कर लिया कि इन्हें हरगिज़ दोबारा ज़िंदा नहीं किया जाएगा। तुम फरमाओ क्यों नहीं, मेरे रब की कसम तुम ज़रूर दोबारा ज़िंदा किए जाओगे, फिर ज़रूर तुम्हारे अमाल तुम्हें बता दिए जाएंगे, और ये अल्लाह पर बहुत आसान है। वो ज़ात जिसने ज़मीन बनाई, आसमान बनाया, जो हमारा खालिक है, मालिक है, क्या उसके लिए मुश्किल होगा? जिसने एक बार तख्लीक की वो दोबारा तख्लीक करेगा, और जो कुछ हम करते हैं, जो कुछ हमारे अमाल हैं जो रिकॉर्ड हो रहे हैं, क्या अल्लाह सुबहान तआला के लिए मुश्किल होगा हमारे सामने लाना? हरगिज़ नहीं। तो ईमान लाओ, तो करने की चीज़ क्या है? अगली आयत में तौहीद और रिसालत और कुरान पर ईमान लाने का हुक्म दिया जा रहा है। तो क्या करो? तो ईमान लाओ अल्लाह और इसके रसूल और इस नूर पर जो हमने उतारा, और अल्लाह तुम्हारे कामों से खूब खबरदार है। अल्लाह सुबहान तआला ने रास्ता दिखाने के बाद अगली आयत में रोज़ा क़यामत, बाअमल मुसलमानों का सिला और कुफ़ार की सज़ा भी हमें बता दी। जिस दिन वो जमा होने के दिन में तुम्हें इकट्ठा करेगा, वो दिन हारने वालों की हार ज़ाहिर होने का दिन है। अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिन्हुम। और जो अल्लाह पर ईमान लाए और अच्छा काम करे, अल्लाह इससे इसकी बुराइयां मिटा देगा, और इसे इन बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो हमेशा इनमें रहेंगे। यही बड़ी कामयाबी है। ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, यही बड़ी कामयाबी है। कुरान पाक में हमने इतनी मंजिलें तय कर ली अल्लाह के करम से, और अल्लाह ने हमें बार बार बताया कि जिसके अकायद सही होंगे, जिसकी ईमानियात सही होंगी, और फिर वो नेक काम भी करेगा, तो अल्लाह सुबहान तआला अपने फजल से, अपने करम से उसकी बुराइयाँ, उसके गुनाह मिटा देगा और उसको जन्नतों में दाखिल करेगा। अल्लाह सुबहान तआला, हम दिल से तौबा करते हैं, हमें माफ़ फरमाइएगा, और हमें जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता करिएगा। आमीन या रब्बुल आलमीन। और जिन्होंने कुफर किया और हमारी आयतों को झुटलाया, वो लोग आग वाले हैं। अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मिन्हुम, हमेशा इसमें रहेंगे, और वो क्या ही बुरा ठिकाना है। अल्लाह हम सब को उस दिन की सख्तियों से, उस दिन की अजाब से महफूज रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। से ही पहुंचती है, और जो अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह के दिल को अल्लाह इसके दिल को हिदायत दे देगा। अल्लाह ऊपर, अगर हम हिदायत चाहते हैं, हम चाहते हैं हमें हिदायत मिल जाए, तो अल्लाह ने हमें एक बहुत बहुत गोल्डन पॉइंट बता दिया कि मुझ पर ईमान ले आओ, मुझ पर यकीन रखो, मुझ पर तवक्कल रखो, तो मैं तुम्हारे दिल को हिदायत दे दूंगा। और अल्लाह हर चीज़ को खूब जानता है। और अल्लाह का हुक्म मानो और रसूल का हुक्म मानो। वअतीउल्लाह वअतीउर्रसूल, अल्लाह का हुक्म मानना भी बहुत ज़रूरी है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानना भी इक्विवेलेंटली ज़रूरी है। और अल्लाह का हुक्म मानो, रसूल का हुक्म मानो, फिर अगर तुम मुंह फेरो तो जान लो कि हमारे रसूल पर सिर्फ साफ साफ पहुंचा देने की जिम्मेदारी है। अतात रसूल का हुक्म दिया गया है शायद में, और रुकदानी करने वालों को तंबीह की गई है। आगे अल्लाह सुबहान तआला तौहीद का बयान दे रहे हैं और बता रहे हैं कि अल्लाह पर तवक्कल करने वाले कैसे होते हैं। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, और ईमान वालों को तो अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। अगर मैं आज आपसे सवाल करूं कि क्या आप ईमान वाले हैं, तो 101% हम सब कहेंगे जी हाँ। तो अगर हम ईमान वाले हैं, तो हमने अल्लाह पर तवक्कल करना है, और सिर्फ बंदगी किसकी करनी है? अल्लाह सुबहान तआला पर। ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह सुबहान तआला ईमान वालों को मुखातिब कर रहे हैं। बड़े गौर से सुनने वाली आयत है। बीवियों और औलाद से मुतल्लिक दो हिदायत दी जा रही हैं, गौर फरमाइएगा। ए ईमान वालों, बेशक तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी औलाद में कुछ तुम्हारे दुश्मन हैं, तो इनसे एहतियात रखो, और अगर तुम माफ़ करो और दरगुजर करो और बख्श दो, तो बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत में अल्लाह सुबहान तआला में बताते हैं कि कुछ अहले ईमान की बीवी बच्चों ने जब हिजरत करने से उन्हें रोका,
हालांकि हिजरत इन पे फर्ज थी, तब ये आयत उतरी। ऐसे बीवी बच्चे अपने अमल से दुश्मनी जैसा मामला करते हैं और फ़र्ज की अदायगी से रोक कर बंदे की आखरत को नुकसान पहुँचाते हैं, लिहाजा ऐसे मामलात में इनकी बात नहीं माननी चाहिए। आज भी हम देखते हैं कि कभी हम औलाद के हाथों मजबूर हो जाते हैं, कभी अपने जोज के हाथों मजबूर हो जाते हैं, कभी लोगों के हाथों। अल्लाह सुबहानु ताला ने बहुत इंपॉर्टेंट रिश्तों की निशानदेही करके बता दिया कि अगर वो तुम्हारे दुश्मन हैं तो इनसे एहतियात करो, फिर अगर वो बात मान जाएं तो फिर कैसा रद्द अमल इख्तियार करो, फिर इन्हें माफ़ कर दो। बीवी बच्चों के कसूर माफ़ कर देने चाहिए, ये अल्लाह सुबहानु ताला को बहुत महबूब है। इसी तरह हमारे हस्बैंड से कोई गलती हो जाए तो हमें अच्छी बीवियाँ होते हुए क्या करना चाहिए कि माफ़ कर देना चाहिए। तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद एक आजमाइश है और अल्लाह के पास बहुत बड़ा सवाब है। माल की मोहब्बत इंसान से गलत काम कराती है और औलाद की मोहब्बत इंसान को गलत रास्ते पर ले जाती है। तो अल्लाह सुबहानहु ताला बड़े क्लियरली बता रहे हैं हमें कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद एक आजमाइश है। कभी तुम माल से आजमाए जाओगे, कभी तुम रिश्तों से आजमाए जाओगे, तो इस आजमाइश में हमेशा याद रखने की बात क्या है कि अल्लाह सुबहानो ताला ही मेरा खालिक और मालिक है एंड आई कैन नॉट डू एनीथिंग टू डिसप्लीज अल्लाह सुबहानो ताला। तो अल्लाह से डरो जहाँ तक तुमसे हो सके और सुनो और हुक्म मानो और राह खुदा में खर्च करो, ये तुम्हारी जानों के लिए बेहतर होगा। और जिसे इसके नफ्स के लालचीपन से बचा लिया गया तो वही लोग फलाह पाने वाले हैं। कुरान का मतलूब इंसान कैसा होगा? जो अल्लाह से डरता होगा, अल्लाह के काम को सुनेगा और फिर मानेगा, खुदा की राह में खर्च करने वाला होगा। और जो ऐसा करेगा उसको उसके नफ्स की लग्जिशों से भी बचा लिया जाएगा। अगर तुम अल्लाह को अच्छा कर्ज दोगे और वो तुम्हारे लिए इसे कई गुना बढ़ा देगा और तुम्हें बख्श देगा। अल्लाह अकबर कबीरा। और अल्लाह कदर फरमाने वाला बहुत इल्म वाला है। इंसान की पूरी ज़िंदगी में बहुत से वाकयात ऐसे होते हैं कि इंसान कहता है कि फ़लाँ ने मेरी कदर नहीं की, फ़लाँ ने कदर नहीं की। जब हम कदर मांग ही मखलूक से रहे हैं तो जान लीजिए कदर नहीं मिलेगी। लेकिन अल्लाह सुबहानु ताला ने कितनी खूबसूरत बात कह दी कि अगर मुझे अच्छा कर्ज दोगे तो मैं तुम्हें कहीं गुना बढ़ा के तुम्हें दूंगा और तुम्हें बख्श दूंगा। और बेहतरीन कदरदान तो सिर्फ अल्लाह ही है, बहर पोशीदा और ज़ाहिर को जानने वाला, बहुत इज्जत वाला, बड़ी हिकमत वाला है। आगे है सूरह तलाक। सूरह तलाक मदनी सूरत है, निसाए सुगरा भी इसको कहा जाता है, निकाह ना इसमें है। आइए इसका आगाज करते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। ए नबी, उम्मत से फरमा दें कि जब तुम लोग औरतों को तलाक दो तो इनकी इद्दत के वक्त पर इन्हें तलाक दो और इद्दत को शुमार करते रहो और अल्लाह से डरो जो तुम्हारा रब है। तुम औरतों को इनके घरे से ना निकालो और ना वो खुद निकलें मगर ये कि किसी सरीह बुराई का इर्तकाब करें। तलाक, इद्दत और औरत की रिहाई से मुतल्लिक बहुत अहम अहकाम अल्लाह सुबहाना ताला ने हमें बताए हैं और ये अल्लाह की हदें हैं। और जो अल्लाह की हदों से आगे बढ़ा तो बेशक इसने अपनी जान पर जुल्म किया। तुम नहीं जानते, शायद अल्लाह इसके बाद कोई नया मामला पैदा फरमा दे। तलाक रजई की इद्दत में औरत को घर से ना निकलने की हिकमत बयान की गई है। तो जब औरतें अपनी मुद्दत तक पहुंचने को हों तो इन्हें भलाई के साथ रोक लो या इन्हें भलाई के साथ जुदा कर दो और अपनों में से दो आदिल गवाह बनाओ और अल्लाह के लिए गवाही कायम करो। ये है जिससे इस शख्स को नसीहत की जाती है जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है और जो अल्लाह से डरे, अल्लाह इसके लिए निकलने का रास्ता बना देगा और इसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ इसका गुमान भी ना होगा। और जो अल्लाह पर भरोसा करे तो वो इसे काफ़ी है। बेशक अल्लाह अपना काम पूरा करने वाला है। बेशक अल्लाह ने हर चीज़ के लिए एक अंदाज़ा मुकर्रर कर रखा है। अल्लाह से डरने और इस पर तवक्कल करने के फ़वाद बताए गए हैं इस आयत में। और तुम्हारी औरतों में जो है से ना उम्मीद हो चुकी हैं। आयशा और हामला औरत की इद्दत का बयान है अब इस आयत में। और तुम्हारी औरतों में से जो है से ना उम्मीद हो चुकी हैं, अगर तुम्हें कुछ शक हो तो इनकी और जिन्हें हैज नहीं आया इनकी इद्दत 3 महीने है और हमल वालियों की इद्दत की मुदत यह है कि वो अपना हमल जान लें। और जो अल्लाह से डरे
अल्लाह इसके लिए इसके काम में आसानी फरमा देगा। ये अल्लाह का हुक्म है जो इसने तुम्हारी तरफ उतारा, और जो अल्लाह से डरे तो अल्लाह इससे इसकी बुराइयां मिटा देगा और इसके लिए सवाब को बड़ा कर देगा। औरतों को वहां रखो जहां खुद रहते हो और अपनी गुंजाइश के मुताबिक, और इन्हें तकलीफ ना दो कि इन पर तंगी करो। दौरान इद्दत औरत की रिहाइश से मुतल्लिक अहकाम दिए जा रहे हैं, और अगर वो हमल वालियाँ हों तो इन पर खर्च करते रहो यहाँ तक कि वो बच्चा जन्म दें। हामिला और दूध पिलाने वाली के खराजात के अहकाम हैं अब इस आयत में। फिर अगर वो तुम्हारे लिए बच्चे को दूध पिलाएं तो इन्हें इनकी उजरत दो, और आपस में अच्छे तरीके से मशवरा कर लो, और अगर तुम आपस में दुश्वारी समझो तो अनकरीब इसे कोई दूसरी औरत दूध पिला दे। माली वसत रखने वाले को चाहिए कि अपनी गुंजाइश के मुताबिक खर्च करे, और जिस पर इसका रिस्क तंग किया गया है तो इसे चाहिए कि इससे खर्चा दे जो इसे अल्लाह ने दिया, इसमें से खर्चा दे जो इसे अल्लाह ने दिया। अल्लाह किसी जान पर बोझ नहीं रखता मगर इसी काबिल जितना इसे दिया है। जल्द है अल्लाह दुश्वारी के बाद आसानी फरमा देगा। बड़ी खूबसूरती से अल्लाह सुबहानो ताला ने इंसान को बता दिया कि जिस कंडीशन में हो, जो तुम्हारी माली हालत है, उसी हालत के मुताबिक तुम अपने घर वालों पे खर्च करो। और घर वालों को भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात समझा दी कि जैसे हालात जैसी आमदनी की डिमांड्स की जाएं। और कितने ही शहर थे जिन्होंने अपने रब के और उसके रसूलों के हुक्म से सरकशी की, तो हमने इनसे सख्त हिसाब लिया। सबका कौमों के अंजाम की तरफ इशारा है और हमें बतौर मुसलमान नसीहत कर रहे हैं अल्लाह सुबहान ताला। और कितने ही शहर थे जिन्होंने अपने रब के और उसके रसूलों के हुक्म से सरकशी की, तो हमने इनसे सख्त हिसाब लिया और इन्हें बुरा अजाब दिया, तो उन्होंने अपने काम का वबाल चखा और इनके काम का अंजाम खसारा हुआ। अल्लाह ने इनके लिए सख्त अजाब तैयार कर रखा है, तो अल्लाह से डरो ए अकल वालों। अगर उलिल अलबाब हो लाह या उलिल अलबाब, और जो लोग ईमान लाए, ए अकल वालों जो ईमान लाए हो, बेशक अल्लाह ने तुम्हारी तरफ नसीहत उतारी, नेज रसूल भेजा जो तुम पर अल्लाह की रोशन आयतें पढ़ता है ताकि वो इन लोगों को अंधेरों से नूर की तरफ ले जाए जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए। और जो अल्लाह पर ईमान लाए और अच्छे काम करे तो अल्लाह इसे इन बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं, इनमें हमेशा रहेंगे, बेशक अल्लाह ने इनके लिए अच्छी रोज़ी रखी है। अल्लाह वही है जिसने सात आसमान बनाए, इन्हीं के बराबर ज़मीनें, हुक्म इनके दरमियान उतारता है ताकि तुम जान लो कि अल्लाह हर शय पर खूब कादिर है, और ये कि अल्लाह का इल्म हर चीज़ को घेरे हुए है। ये थी सूरह तलाक। आगे है हमारे पास एक और बहुत अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहमत वाला है। ए नबी, तुम अपनी बीवियों की रज़ा चाहते हुए अपने ऊपर इस चीज़ को क्यों हराम करते हो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की है, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत का इशान नज़ूल ये है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ तशरीफ़ ले जाते तो वो शहद पेश करती, यूँ उनके यहाँ कुछ ज़्यादा देर तशरीफ़ फरमा देते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिद्दत मोहब्बत की वजह से ये बात दीगर अजवाज मोहतरात पर बहुत भारी हुई। उन्होंने बाहमी मशवरे से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुछ अर्ज़ किया तो इन्हें राज़ी करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि मैं शहद को अपने ऊपर हराम करता हूँ। इस पर यह आयत मुबारक नाजिल हुई। बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी कस्मों को का खोलना मुकर्रर फरमा दिया है, और अल्लाह तुम्हारा मददगार है, वही बहुत इल्म वाला बड़ी हिकमत वाला है। और जब नबी ने अपनी एक बीवी को राज की एक बात बताई, फिर जब इसने इस बात की दूसरी को खबर दे दी और अल्लाह ने इस बात को नबी पर जाहिर कर दिया, तो नबी ने इस बात का कुछ हिस्सा तो जता दिया और कुछ से चश्म पोशी फरमाई। फिर जब नबी ने इस बीवी को इसकी खबर दी तो इसने अर्ज की, आपको किसने बताया? फरमाया, मुझे बहुत इल्म वाले के बीइंग वाइफ्स हमें भी एक बहुत ही मोतदिल रास्ता इख्तियार करना चाहिए। ए नबी की बीवियों, अगर तुम दोनों अल्लाह की बारगाह में तौबा करो क्योंकि तुम्हारे दिल ज़रूर कुछ हट गए हैं, तो वो तौबा कबूल करेगा। और अगर
नबी के मुकाबले में तुम एक दूसरे की मदद करो तो बेशक अल्लाह खुद इनका मददगार है, और जिब्राइल और नेक ईमान वाले और इसके बाद फरिश्ते मददगार हैं। अगर वो नबी तुम्हें तलाक दे दें तो करीब है कि इनका रब इन्हें तुमसे बेहतर बीवियाँ बदल दे, जो अतात वालियाँ, ईमान वालियाँ, अदब वालियाँ, तोबा करने वाली। तमाम अजवाज मोहतरात को तंबीह और अच्छी बीवियों के औसाफ बयान किए गए हैं, और बीइंग लेडीज, बीइंग मैरिड वुमेन या अनमैरिड भी हमें अपने क्राइटेरिया रखने चाहिए कि एक अच्छी बीवी कैसे होती है, जो अताअत करने वाली होती है, जिसका ईमान मुकम्मल होता है, अदब करने वाली होती है, तौबा करने वाली होती है, इबादत गुजार होती है, रोज़ेदार होती है। ए ईमान वालों, अपनी जानों और अपने घर वालों को इस आग से बचाओ जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं। खुद अल्लाह के अहकामात पे अमल करना, अपने आप को एक बाउंड्री में रखना बहुत आसान है, लेकिन साथ तमाम लोगों को लेकर चलना बहुत मुश्किल है। लेकिन अल्लाह सुभान व तआला ने ईमान वालों को हिदायत दी है कि ईमान वालों, अपनी जानों और अपने घर वालों को इस आग से बचा लो जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं। आज अगर हम खुद अमल कर रहे हैं इस कुरान पर, और हमारी औलादें, हमारे इर्द गिर्द के लोग इससे दूर हैं, और अगर हम उन्हें नेकी की हिदायत ही नहीं कर रहे, बुराई के बारे में बता ही नहीं रहे, तो हम अपना फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहे। अगर हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनसे मुखलिस हैं, तो हमारा काम बनता है कि हम खुद भी बचें और उनको भी बचाएं। इस पर सख्ती करने वाले ताकतवर फरिश्ते मुकर्रर हैं, जो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जो इन्हें हुक्म दिया जाता है। ए काफिरों, आज तुम बहाना ना बनाओ, तुम्हें इसका बदला दिया जाएगा जो तुम करते थे। अल्लाह सुभान व तआला कभी किसी जान पे जुल्म नहीं करता, हर इंसान को वही मिलेगा जो वो इस दुनिया में करके जाएगा। आगे सच्ची तौबा करने का हुक्म दिया है और उसके फ़ज़ाइल बता गए हैं। तौबा नसूह ये है कि बंदा गुनाह से ऐसी सच्ची तौबा करे कि इसके बाद गुनाह की तरफ ना लौटे। ऐसी तौबा बारगाह इलाही में मतलूब और मकबूल होती है। अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं, ए ईमान वालों, अल्लाह की तरफ ऐसी तौबा करो जिसके बाद गुनाह की तरफ लौटना ना हो। अल्लाह ताला हमें ऐसी तौबा की तौफीक दे। करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारी बुराइयां तुमसे मिटा दे और तुम्हें इन बागों में दाखिल कर दे जिनके नीचे नहरें रवा हैं। जिस दिन अल्लाह नबी और इन लोगों को जो इसके साथ ईमान लाए रुसवा ना करेगा, इनका नूर इनके आगे और इनके दाएं दौड़ता होगा। वो अर्ज़ करेंगे, ऐ हमारे रब, हमारे लिए हमारा नूर पूरा कर दे और हमें बख्श दे, बेशक तू हर चीज़ पर खूब कादर है। ए नबी, काफिरों और मुनाफिकों से जहाद करो, इन पर सख्ती करो, और इनके लिए नूह की बीवी और लूत की बीवी, अल्लाह ने काफिरों के लिए नूह की बीवी और लूत की बीवी को मिसाल बना दिया। वो दोनों हमारे बंदों में से दो साहले बंदों के निकाह में थी, फिर इन दोनों औरतों ने इनसे खयानत की तो वो साहले बंदे अल्लाह के सामने ने कुछ काम ना आए। अल्लाह अकबर कबीरा। और फरमा दिया गया कि जाने वालों के साथ तुम भी जहन्नुम में जाओ। हमेशा याद रखिए कि आपका कोई बहुत ही अजीज़, कितना ही नेक हो, वो आपको नहीं बचा सकेगा। ये दोनों नबियों की मिसालें देख के अल्लाह सुब्हान व तआला ने बहुत क्लियर कर दिया कि जो जो अमल करेगा उसको वैसा ही उसका सिला दिया जाएगा। और अल्लाह ने मुसलमानों के लिए फिरौन की बीवी को मिसाल बना दिया जब इसने अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मेरे लिए अपने पास जन्नत में एक घर बना दे और मुझे फिरौन और इसके अमल से निजात दे और मुझे जालिम लोगों से निजात अता फरमा। और इमरान की बेटी मरियम को मिसाल बना दिया जिसने अपने पारसाई के मकाम की हिफाजत की तो हमने इसमें अपनी तरफ की रूह फूंकी और इसने अपने रब की बातों और इसकी किताबों की तस्दीक की और वो फरमा बरदारों में से थी। अल्लाह सुबहान व तआला ने हमारे लिए बहुत खूबसूरती से फिरौन की बीवी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम की मिसाल दे के बता दिया कि किसी भी तरह जब तुम अमल करने वाले होगे तो मेरा फ़ज़ल तुम पे बाकी रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। अल्लाह के बहुत करम से, उसके फ़जल से हमने अपने आज का हिस्सा मुकम्मल किया। अल्लाह सुबहान व तआला हमें अमल करने वाला बाअमल मुसलमान बनाए। अल्लाह सुबहान व तआला हमें कुरान का मतलूब इंसान बना दे। इसी दुआ के साथ इजाज़त दीजिएगा, इंशाल्लाह कल फिर हाज़िर होंगे।